Hello everyone, welcome to this session on the complete revision of logical reasoning and data interpretation. Today we'll have a quick look at the various concepts in logical reasoning and data interpretation which will be helpful in your exams of CAT and other management exams. So I'll start with the important concepts first. As I said earlier also, if you're following the videos, the concepts are similar to whatever is there in your quantitative aptitude. तो उसके कुछ concepts आपको tips पे होने ज़रूरी हैं. तो कौन कौन से concepts आपको quantitative aptitude से करने हैं वो देख लीजिए सबसे पहले. You need to have a sound understanding of the concept of percentage. अगर आपको percentage नहीं आता है तो it's very difficult that you'll be able to solve questions on data interpretation. Then comes ratio and proportion. उसके बाद profit and loss. Then we have averages. And to an extent, simple and compound interest also. So these are the concepts जिनको तो आप छोड़ ही नहीं सकते when it comes to data interpretation. आपको ये concept पहले करने हैं, then you need to start data interpretation. So these concepts from quantitative aptitude, plus you need to have a good understanding of the fractions and their corresponding percentage value. क्योंकि कई बार direct हम question में fractions को देख के percentage value निकाल लेते हैं. For example, if it is written that the fraction is 1/9, so we can easily say that it is equal to 11.11% and so on. So it is advisable that you remember the corresponding percentage value of fraction from 1 to 1/20 at least. तो अगर आपसे कोई पूछे 1/5, so you can tell that it is equal to 20%. So these things you need to cover first in order to have a sound understanding of data interpretation. Logical reasoning के concepts हम साथ में करते चलेंगे. So what we'll do in this video is we'll solve some of the question of the important topics of both those sections. तो कुछ concepts उसी के साथ साथ हम करते चलेंगे साथ साथ. So let's start with the first set of questions. तो सबसे पहला और सबसे important जो DI का topic होता है, that is tables. Data interpretation में हर बार एक question आपको table का easily मिल जाएगा और हो सकता है एक से ज़्यादा भी मिले. So let's try to solve a question of tables. तो इसमें क्या होगा, आपको tabular form में data दिया होगा and you need to make sense of out of that data. So for example, in this question we have a table which says that we are given the production of major minerals and metals in million tons. So आपको 2005 से 2011 का data दिया हुआ है. Then you have aluminium, coal, copper, gold, iron ore. तो ऐसे question में आपको क्या करना है, first try to figure out what is given in the data and what is given in the questions. उसके बाद देखिए क्या आप समझ पा रहे हैं कि आपसे कुछ जो पूछा जा रहा है, are you able to grasp that? तो आपको इस question में क्या दिया गया, आपको years दिए गए 2005 से 11 और उसमें आपको minerals and metals का production दिया हुआ है हर साल में, किस mineral का कितना production हुआ. अब एक बार questions देखते हैं कि questions क्या है. पहला question है, which mineral metal witnessed highest growth rate in production from 2005 to 11. दूसरा question है, which year witnessed highest absolute increase in total production. उसके बाद highest annual growth rate in production and if the average growth rate in the production exhibited during 2006 to 11 continues for next 4 years, then what will be the approximate production. तो इस question में जो पूछा गया आपसे, growth and growth rate की बात करी गई है. तो growth rate का concept आपको पता होना जरूरी है. So let's first discuss the concept of growth rate. Let's say कोई value 50 है और अगले साल में वो 50 से हो जाती है से 60. तो आपसे अगर पूछा जाए कि what is the percentage growth, और percentage change भी कई बार इसको बोल देते हैं, तो दोनों एक ही बात है. Percentage change में growth और decline दोनों आ जाता है. Growth अगर वो mention करेगा that means increase हुआ है. तो percentage change का formula होता है final value माइनस इनिशियल वैल्यू अपॉन इनिशियल वैल्यू.
दैट इज हाउ यू कैन कैलकुलेट परसेंटेज चेंज. इसमें चाहे ग्रोथ हो या डिक्लाइन हो दोनों आ जाएगा, एंड दिस विल बी अ फ्रैक्शन. तो अगर इसी एग्जाम्पल में देखें तो 50 से 60 हो तो फाइनल वैल्यू 60, इनिशियल वैल्यू इज 50, डिफरेंस आ जाएगा आपका 10 अपॉन इनिशियल वैल्यू दैट इज 50. सो दिस इज अ फ्रैक्शन 1/5, और 1/5 होता है 20%. तो इसलिए मैंने आपको कहा था कि यू नीड टू रिमेंबर द फ्रैक्शंस एंड देयर परसेंटेज वैल्यू. इन केस यू डू नॉट रिमेंबर व्हाट इज द परसेंटेज इक्वलेंट ऑफ 1/5, देन सिंपली मल्टीप्लाई दिस एंटायर थिंग बाय 100. तो या तो आप याद ही रखे तो आपका टाइम सेव हो जाएगा, अदरवाइज जो भी फ्रैक्शन आएगा उसको 100 से मल्टीप्लाई कर देना. सो दैट इज हाउ वी विल कैलकुलेट परसेंटेज चेंज. तो ये तो था कॉन्सेप्ट ऑफ परसेंटेज चेंज. नाउ लेट्स कम बैक अगेन टू द क्वेश्चन. पहला क्वेश्चन है, विच मिनरल और मेटल विटनेस हाइएस्ट ग्रोथ रेट इन प्रोडक्शन फ्रॉम 2005 से 11. तो 2005 से 11 का हमें हाइएस्ट ग्रोथ रेट किसका हुआ बताना है. जो जो ऑप्शन में उनको चेक कर लीजिए. पहला आयरन ओर, फिर एल्यूमिनियम, फिर गोल्ड, फिर कॉपर. तो 2005 से 11 तक आयरन ओर इज 100 था 2005 में, और यहाँ पे हो गया 163. तो ये तो सीधा सा 63% का इंक्रीज हो गया. इसमें तो आपको कुछ कैलकुलेट करना ही नहीं. उसके बाद था एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम था 69 और ये हो गया 105. तो फाइनल वैल्यू इज 105, इनिशियल वैल्यू इज 69. दोनों का डिफरेंस कितना आया, 31 + 5 34, और इनिशियल वैल्यू आपकी है 69. तो 69 का हाफ होता है 34.5, दैट मीन्स दिस वैल्यू इज लेस देन 50%. सॉरी, दिस इज नॉट 34, दिस इज 35 + 1 36. सो दिस इज समवेयर अराउंड 50% के आसपास होगा, बट इट इज नॉट अराउंड 63, क्योंकि हमारी एक वैल्यू 63 ऑलरेडी आ चुकी है. सो आयरन ओर तो आंसर, सॉरी एल्यूमिनियम तो आंसर नहीं हो सकता. अब अगला ऑप्शन था हमारा गोल्ड. गोल्ड 2005 में था 15, 2011 में हो गया 25. तो डिफरेंस दोनों का है 25 - 15, विच इज 10. इनिशियल वैल्यू इज 15, सो दैट इज 2/3. और 1/3 होता है 33.33%. तो 2/3 हो जाएगा 66.66%. सो दैट इज गोल्ड. तो इसका मतलब गोल्ड जो है आयरन ओर से ज़्यादा है. तो अभी तक हाईएस्ट हमारा आया है गोल्ड. और लास्ट ऑप्शन था हमारा कॉपर. कॉपर था 71 और उसके बाद 103. दोनों का डिफरेंस आया हमारा 29 + 3 more 32. इनिशियल वैल्यू 71. सो दिस इज अगेन लेस देन 50%, क्योंकि 71 का आधा होता है 35.5 और यहाँ पे 32. तो यानी हमारी वैल्यू 50% से कम होगी. सो क्लियरली द हाइएस्ट ग्रोथ इज ऑफ गोल्ड. सो द करेक्ट आंसर हेयर विल बी ऑप्शन नंबर 3, विच इज गोल्ड. सो इफ यू आर वेल वर्स विद द कॉन्सेप्ट ऑफ परसेंटेज एंड परसेंटेज चेंज, तो ऐसे क्वेश्चन में आपको ज़्यादा कुछ कैलकुलेशंस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेंगी. यू कैन मेंटली सॉल्व दीज क्वेश्चन, और बाई राइटिंग अ फ्यू लाइन्स ओनली यू कैन सॉल्व दीज क्वेश्चन. सेकेंड क्वेश्चन है, विच ईयर हैज़ द हाइएस्ट एब्सोल्यूट इंक्रीज. अब उसने परसेंटेज इंक्रीज नहीं पूछा, उसने एब्सोल्यूट इंक्रीज की बात करी है इन टोटल प्रोडक्शन ऑफ मिनरल्स एंड मेटल्स. तो हर एक साल में हमें टोटल प्रोडक्शन निकालना पड़ेगा, तो एक कॉलम हमें क्रिएट करना पड़ेगा टोटल प्रोडक्शन का. फॉर एग्जाम्पल 2005 में है, तो सारी पूरी रो को ऐड कर दीजिए, 100 + 15 + 71 + 91 + 69. सो द टोटल प्रोडक्शन हेयर वुड बी 346. सिमिलरली 75 + 75 इज 150, 150 + 120 इज 270, प्लस 88 + 18 दिस विल बी इक्वल टू 376. 2007 में 81 + 97, 79 + 21 इज 100 + 202, 97 81, दैट इज इक्वल टू 380. एंड सिमिलरली यू कैन कैलकुलेट द टोटल वैल्यूज ऑफ एवरी ईयर. आई एम सिंपली सब्सटीट्यूटिंग द वैल्यूज. दिस विल कम आउट टू बी 449, दिस इज 462, नेक्स्ट वुड बी 486, एंड द लास्ट वन वुड बी 518. अब आपको बताना हाईएस्ट एब्सोल्यूट इंक्रीज कहाँ हुआ है. एब्सोल्यूट मतलब दोनों का डिफरेंस. तो यहाँ पे इंक्रीज हुआ है 30 का,
अगले में तो 370 से 380 तक, 376 से 4 का इंक्रीज हुआ है सिर्फ, यहाँ पे इंक्रीज हुआ है 69 का, दिस इज अगेन लेस देन 69, दिस इज ऑल्सो लेस देन 69, एंड दिस इज 18 प्लस 14 अगेन 32, लेस देन 69, सो द हाइएस्ट इंक्रीज इज ऑफ 69 विच इज देयर इन 2008. So the correct answer to this question will be 2008, which is second option. Third question says highest annual growth rate in production is recorded in which year? अब वो फिर से ग्रोथ रेट की बात कर रहा है और उसने चार ऑप्शन दिए, तो चारों ऑप्शन का कैलकुलेट कर लीजिए. आयन ओर इन 2008, और ग्रोथ रेट ध्यान रखिए हमेशा पिछले साल पे होगा. तो अगर 2008 की बात करिए तो विल कंपेयर इट विद द वैल्यू ऑफ 2007 एनुअल ग्रोथ रेट. तो आयन ओर 2007 और 8 में कितना था? आयन ओर 2007 में था 102, 8 में हो गया 131. सो दैट इज 102 से लेके 131 तक. अब दोनों का डिफरेंस आया 29 और इनिशियल वैल्यू थी 102. परसेंटेज चेंज निकाल रहे हैं, डिफरेंस अपॉन इनिशियल वैल्यू. उसके बाद गोल्ड इन 2011, तो उसको 2010 से कंपेयर करेंगे. 2010 में गोल्ड वॉज 20, 2011 में 25 हो गया, तो 20 से लेके 25 तक डिफरेंस इज 5, इनिशियल वैल्यू इज 20, सो दैट इज 1/4, विच इज सिंपली 25%. जो पहली वैल्यू थी दैट इज ग्रेटर देन 25%, क्योंकि इसका 25% 102 का समवेयर अराउंड 25 एंड 26 होगा, यहाँ पे 29, सो दैट हैज टू बी ग्रेटर देन 25%. हमें बताना है हाइएस्ट. सो गोल्ड तो हाईएस्ट नहीं हो सकता क्योंकि तो 25%. उसके बाद एल्यूमिनियम इन 2008, तो 2007 में एल्यूमिनियम कितना था? 81. 2008 में हो गया 98, 81 टू 98 विच इज 17/81. 80 का 1/4 होता है 20, सो दैट मीन्स दिस इज लेस देन 1/4, दैट मीन्स लेस देन 25%. मैं 1/4 क्यों ले रहा हूँ? क्योंकि मेरी एक वैल्यू मुझे पता है ग्रेटर देन 25 थी और एक वैल्यू एग्जैक्टली 25 थी, सो मैं सारे 25% के रेस्पेक्ट में देख रहा हूँ. सो अगेन थर्ड ऑप्शन इज लेस देन 25%, सो थर्ड ऑप्शन कैन नॉट बी द राइट वन क्योंकि एक ग्रेटर देन 25 आ चुका है हमारा. फोर्थ ऑप्शन गोल्ड इन 2006, तो 2005 में गोल्ड कितना था? 15. 2006 में कितना हो गया? 18. तो 15 से 18 तक कितना ग्रोथ हुआ? 3/15 विच इज 1/5, नथिंग बट 20%. तो यहाँ पे 20% है, यहाँ पे लेस देन 25, लेस देन 25, मोर देन 25. तो क्लियरली द करेक्ट आंसर हियर इज ऑप्शन नंबर वन. सो इफ यू हैव ऑब्जर्व, आई एम नॉट कैलकुलेटिंग द एग्जैक्ट परसेंटेजेस, आई एम सिंपली अप्रॉक्सीमेटिंग द थिंग्स. जो एग्जैक्ट मुझे पता लगा वो दो चीज़ें पता लगी, 25 एंड 20. उसके बाद मैंने 25 के रेस्पेक्ट में दोनों को लेकर देखा, एक ग्रेटर देन 25 था, एक लेस देन 25 था. सो द करेक्ट आंसर इज फर्स्ट ऑप्शन. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ द एनुअल एवरेज ग्रोथ रेट इन प्रोडक्शन एग्जिबिटेड ड्यूरिंग 2006 टू 11 कंटिन्यूज फॉर नेक्स्ट 4 years, देन वॉट विल बी द अप्रॉक्सीमेट प्रोडक्शन ऑफ एल्यूमिनियम इन 2015. अब यहाँ पे एनुअल एवरेज ग्रोथ रेट निकालनी है 2006 से 11 तक की, तो उसके लिए क्या करें? और निकालनी किसकी है हमें? वट विल बी द अप्रोक्सीमेट प्रोडक्शन एल्यूमिनियम, तो एल्यूमिनियम में निकालना है 2006 से 11. 2006 में था 75, 2011 में हो गया 105, तो ग्रोथ रेट कितना हुआ? 75 से 105 तक डिफरेंस आया 30 अपॉन 75, 15 into 2, 15 into 5, दैट इज 40%. लेकिन ये 2006 से 11 तक का है, हमें एनुअली निकालना है. तो एनुअली निकालने के लिए हम क्या करेंगे? ग्रोथ रेट को नंबर ऑफ इंटरवल से डिवाइड कर देना. तो ये कॉन्सेप्ट अलग से नोट कर लेना. इफ इट इज एनुअल ग्रोथ रेट और आपको बहुत सारे ईयर्स का डेटा एक साथ निकाल दिया गया हो, 2006 से 11 का हमने ग्रोथ रेट निकाला और एनुअल पूछ रहा है वो, तो डिवाइड द ग्रोथ रेट बाय नंबर ऑफ इंटरवल्स. तो 2006 से 7 तक दिस इज वन इंटरवल, 7 से 8 दिस इज सेकेंड इंटरवल, तो थर्ड इंटरवल, फोर्थ एंड फिफ्थ, देर आर टोटल 5 इंटरवल्स. तो डिवाइड 40 बाई नंबर ऑफ इंटरवल्स विच इज 5, तो 8% एनुअल ग्रोथ रेट आ जाएगा. अब वो कह रहा है अगले 4 साल में बताइए क्या हो जाएगा. तो अगर 105 था 2011 में और हर साल 8% बढ़ रहा है, तो 4 साल में कितना बढ़ेगा? 32% और इंक्रीज हो जाएगा हर साल 8%, तो
4 साल में 18 × 4 = 32, तो 105 में उसका 32% और इंक्रीज हो जाएगा. व्हाट इज 32% ऑफ 105? इसका 10% होता है 10.5, तो 30% हो जाएगा 3 गुना, ये 31.5. 105 ऑलरेडी था, उसमें 30% ऐड कर दो तो 130% निकल जाएगा, विच इज 136.5. 2% और ऐड करना है तो इट विल बी समवेयर अराउंड 139. अब अप्रोक्सीमेट आंसर आपसे पूछा गया है, तो 139 के अप्रोक्सीमेट आंसर देख लीजिए कौन सा है. तो 125, 140, 155, 160 द करेक्ट आंसर हैज टू बी सेकेंड ऑप्शन. सो इन सच क्वेश्चंस ट्राई टू अप्रोक्सीमेट द वैल्यूज, और परसेंटेज के कॉन्सेप्ट जितना अच्छा होगा उतना जल्दी ये क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएंगे. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन. नेक्स्ट टॉपिक हमारा है केसलेट्स. टेबल में आपको डेटा टेबुलर फॉर्म में था, इसमें आपको कोई टेबल नहीं होगा, सिंपल एक पैराग्राफ होगा, उससे आपको देखना है कि क्वेश्चन में क्या क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है, एंड देन वी कैन सॉल्व द क्वेश्चन अकॉर्डिंगली. तो लेट्स ट्राई टू सॉल्व ए क्वेश्चन ऑन दिस टॉपिक. द क्वेश्चन सेज 21 पार्टिसिपेंट फ्रॉम 4 कंट्रीज अटेंडेड अ यूएन कॉन्फ्रेंस. ईच पार्टिसिपेंट वॉज एन एक्सपर्ट इन वन ऑफ द 4 फील्ड्स, लेबर, हेल्थ, पॉपुलेशन स्टडीज एंड रिफ्यूज एलोकेशन. सो देर आर 21 पार्टिसिपेंट्स, 4 कंट्रीज हैं और 4 फील्ड्स हैं. तो ये अभी तक हमें समझ आया है. उसके बाद अलग अलग फैक्ट दिए गए हैं. द नंबर ऑफ लेबर एक्सपर्ट्स इन द कैंप वर एग्जैक्टली हाफ द नंबर ऑफ एक्सपर्ट्स इन ईच ऑफ द अदर 3 कैटेगरीज. अफ्रीका डिड नॉट सेंड एनी लेबर एक्सपर्ट्स, अदरवाइज एवरी कॉन्टिनेंट इंक्लूडिंग अफ्रीका सेंट एटलीस्ट 1 एक्सपर्ट फॉर ईच कैटेगरी. नन ऑफ द कॉन्टिनेंट सेंट मोर देन 3 एक्सपर्ट्स इन एनी कैटेगरी एंड सो ऑन. तो अभी तक मुझे सिर्फ इतना पता लगा टोटल पार्टिसिपेंट 21 थे, 4 कॉन्टिनेंट और 4 फील्ड में उन्होंने अपने पार्टिसिपेंट्स भेजे. क्वेश्चन क्या कहते हैं, विच ऑफ द फॉलोइंग नंबर्स कैन नॉट बी डिटर्मिन फ्रॉम द इन्फॉर्मेशन. तो यानी हमें इनमें से ये निकालना है कि किस कंट्री ने किस पार्टिसिपेंट को भेजा है. सो लेट्स ट्राई टू पुट दिस इन्फॉर्मेशन इन मोर मैनेजेबल फॉर्म. सो वी हैव कंट्री, जिसमें था हमारा अफ्रीका, उसके बाद था अमेरिका, देन वी हैड ऑस्ट्रेलेशिया एंड फाइनली वी हैड यूरोप. दीज वर द 4 कंट्रीज और 4 फील्ड थे हमारे पास. वन वॉज लेबर, सेकेंड वॉज हेल्थ, थर्ड वॉज पॉपुलेशन एंड फोर्थ वॉज रिफ्यूजी एलोकेशन. तो अब जो डेटा हमें केसलेट की फॉर्म में था, हमने उसको अगेन टेबल की फॉर्म में बना लिया, सो दैट इट इज़ ईजियर फॉर एस टू ग्रैस्प वॉट इज गिवन. अब जो जो इन्फॉर्मेशन दी गई वो इस टेबल में फिल करते जाइए. पहली इन्फॉर्मेशन, नंबर ऑफ लेबर एक्सपर्ट्स इन द कैंप वॉज एग्जैक्टली हाफ द नंबर ऑफ एक्सपर्ट्स इन ईच ऑफ द अदर 3 कैटेगरीज. नंबर ऑफ लेबर्स जो थे बाकी कैटेगरीज से हाफ थे, तो अगर बाकी कैटेगरीज में लेट से 2x 2x था, तो लेबर्स वॉज हाफ ऑफ दैट यानी x. और हमें इतना पता कि टोटल थे 21, तो अगर इन सबको ऐड कर दें 2 + 2 + 2 + 1 यानी 7x शुड बी इक्वल टू 21, तो x आ जाएगा 3. दैट मीन्स दिस वॉज 3, यानी लेबर वाले कॉलम में टोटल 3 आएंगे. दिस इज 6, दिस इज 6 एंड दिस इज ऑल्सो 6. नेक्स्ट स्टेटमेंट था अफ्रीका डिड नॉट सेंड एनी लेबर एक्सपर्ट, तो अफ्रीका में लेबर एक्सपर्ट कोई नहीं आएगा, तो दैट इज 0. अदरवाइज एवरी कॉन्टिनेंट इंक्लूडिंग अफ्रीका सेंट एटलीस्ट 1 एक्सपर्ट फॉर ईच कैटेगरी. उसके अलावा हर एक कॉलम में आपका 1 तो आएगा ही आएगा. सी स्टेटमेंट सेज नन ऑफ द कॉन्टिनेंट सेंट मोर देन 3 इन एनी कैटेगरी, तो किसी भी कॉलम में 3 से ज़्यादा नहीं आ सकता. डी सेज इफ देर हैड बीन 1 less ऑस्ट्रेलियन एक्सपर्ट देन अमेरिकाज वुड हैव 2x as many एक्सपर्ट एज ईच ऑफ द अदर कॉन्टिनेंट्स. नाउ दिस इज इम्पॉर्टेंट, अगर ऑस्ट्रेलिया में 1 कम होता तो अमेरिका में बाकी सबसे डबल हो जाता. सो अमेरिका में बाकी सबसे डबल हो जाता, यानी लेट से इट इज वाई, इट इज 2y डबल करना है हमें अमेरिका को, बाकी सब में वाई हो जाता. लेकिन ये तब कब तब होता जब ऑस्ट्रेलेशिया में 1 कम होता, यानी एक्चुअली ऑस्ट्रेलेशिया में इससे 1 ज़्यादा रहेगा, यानी एक्चुअली इसमें वाई प्लस 1 रहा होगा.
सो दैट इज द सिचुएशन. वो कह रहा है कि अगर ऑस्ट्रेलेशिया में एक कम होता, वाई प्लस वन की जगह वाई होता सिर्फ, तो अमेरिका वुड बी डबल ऑफ एवरी कंट्री. तो यानी अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और ईयू से डबल होता वो. बट द गिवन कंडीशन इज दैट ऑस्ट्रेलिया में जितना अभी था या वाई प्लस वन, उससे एक कम होना चाहिए, यानी वाई होना चाहिए था. सो दैट इज द गिवन अरेंजमेंट, वाई टू वाई, वाई प्लस वन एंड वाई. सिमिलरली हम कह सकते हैं कि इन चारों को भी अगर तुम ऐड कर दोगे तो 21 के इक्वल आना चाहिए. दैट मीन्स वाई प्लस थ्री वाई, फाइव वाई प्लस वन शुड बी इक्वल टू 21. तो वाई आ जाएगा 4. दिस इज 4, दिस इज 8, दिस इज 5 एंड दिस इज 4. तो यानी हर एक रो का हमें पता लग गया टोटल कितना है, हर एक कॉलम का टोटल हमें पता लग गया कितना है. नेक्स्ट स्टेटमेंट पे चलते हैं. माइक एंड एनफेंसो आर द लीडिंग एक्सपर्ट्स ऑफ पॉपुलेशन स्टडीज हु अटेंडेड द कॉन्फ्रेंस. दे आर फ्रॉम ऑस्ट्रेलेशिया. तो ऑस्ट्रेलेशिया से दो लोग हैं, तो ऑस्ट्रेलेशिया पॉपुलेशन स्टडीज में दो लोग हैं. सो दैट इज गिवन टू अस. और टोटल इस रो में आने चाहिए 5, और हर एक में एक एक तो आना ही चाहिए, ये हमें बताया गया था. दैट मीन्स इन तीनों में एक एक आ जाएगा, टोटल 5 हो जाएंगे. सिमिलरली पहले वाले कॉलम में टोटल 3 होना चाहिए, और हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है बट टू पुट वन ईच इन एवरी कॉलम, तो टोटल 3 हो जाएगा. सिमिलरली लास्ट वाली रो में टोटल 4 है और 4 ही कॉलम है, तो वन वन पुट करना पड़ेगा, और कोई ऑप्शन ही नहीं है. अब सेकेंड वाली रो में 8 है और फर्स्ट वाले में 4 है, लेकिन 3 ही कॉलम है. सो किसी एक में 2 हो सकते हैं. सो वी डोंट नो, इसलिए अभी उसको इतना ही रखते हैं. सो दैट इज़ वॉट वी कैन आइडेंटिफाई फ्रॉम द क्वेश्चन. अब पहला क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग नंबर कैन नॉट बी डिटर्मिन. नंबर ऑफ लेबर एक्सपर्ट फ्रॉम अमेरिकाज, अमेरिका के लेबर एक्सपर्ट हम पता लगा सकते हैं. सर दिस इज नॉट द राइट आंसर. नंबर ऑफ हेल्थ एक्सपर्ट्स फ्रॉम यूरोप, यूरोप के हेल्थ एक्सपर्ट्स भी पता है हमें. सो दिस इज नॉट द राइट आंसर. थर्ड नंबर ऑफ हेल्थ एक्सपर्ट्स फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, हेल्थ फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, दिस कैन ऑल्सो बी डिटर्मिन. एंड फाइनली नंबर ऑफ एक्सपर्ट इन रिफ्यूजी रेलोकेशन फ्रॉम अफ्रीका, अफ्रीका का रिफ्यूजी रेलोकेशन हमें नहीं पता, सो दिस कैन नॉट बी डिटर्मिन. द करेक्ट आंसर हैज़ टू बी 4th वन. नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ रामस इज द लोन अमेरिकन एक्सपर्ट इन पॉपुलेशन स्टडीज, पॉपुलेशन स्टडी में वो कहता है एक ही एक्सपर्ट है बस, तो अमेरिका में पॉपुलेशन स्टडी में देर इज ओनली वन एक्सपर्ट, दैट इज रामस. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ट्रू अबाउट द नंबर ऑफ एक्सपर्ट्स इन द कॉन्फ्रेंस फ्रॉम 4 कॉन्टिनेंट्स. तो कौन सा नहीं ट्रू होगा ये हमें बताना है. सो इफ दिस इज ओनली वन, तो टोटल कितना करना है हमें, 6 करना है पॉपुलेशन वाले कॉलम का. तो 2 प्लस 2 4 तो हो ही गए, तो यहाँ पे 2 बचेगा. तो यहाँ पे 1 और 1 बचेगा, क्योंकि हमें इन दोनों, इस पूरी रो को 4 बनाना है. और यहाँ पे 1 2 3 हो चुका है, तो इसमें 3 बचेगा इन ऑर्डर टू मेक इट 6. एंड 3 प्लस 1 4, 4 प्लस 1 5, और टोटल है 8, दैट विल बी 3. सो दिस विल बी द अरेंजमेंट गिवन द कंडीशन ऑफ दिस क्वेश्चन. तो अब ऑप्शंस क्या क्या हैं. देर इज वन एक्सपर्ट इन हेल्थ फ्रॉम अफ्रीका, पहला ऑप्शन. अफ्रीका में हेल्थ में 1, दैट इज ट्रू, लेकिन हमें बताना है विच इज नॉट ट्रू. तो सेकेंड ऑप्शन, देर इज वन एक्सपर्ट इन रिफ्यूजी रिलोकेशन फ्रॉम अफ्रीका, तो रिफ्यूजी रिलोकेशन में भी एक है, दैट इज ऑल्सो ट्रू. थर्ड, देर आर 2 एक्सपर्ट्स इन हेल्थ फ्रॉम अमेरिकाज, अमेरिका में हेल्थ में देर आर 3, ऑप्शन कहता है 2, सो दिस इज नॉट ट्रू. सो द करेक्ट ऑप्शन हियर इज 3rd वन. नेक्स्ट क्वेश्चन, एलेक्स एन अमेरिकन एक्सपर्ट इन रिफ्यूजी रिलोकेशन वॉज फर्स्ट की नोट स्पीकर इन द कॉन्फ्रेंस. तो एलेक्स अमेरिकन एक्सपर्ट था रिफ्यूजी रिलोकेशन में. वट कैन बी इन्फर्ड अबाउट द नंबर ऑफ अमेरिकन एक्सपर्ट इन रिफ्यूजी रिलोकेशन इन एक्सक्लूडिंग एलेक्स. तो एलेक्स के अलावा कितने रिफ्यूजी रिलोकेशन में हो सकते हैं, एटलीस्ट 1, एटमोस्ट 2. तो इन दोनों में से क्या हो सकता है अमेरिका में रिफ्यूजी रिलोकेशन. सो अभी जो ब्लैक इंक में लिखा हुआ है, दैट इज ओनली फॉर क्वेश्चन नंबर जो हमने इससे पहला सॉल्व किया. हमारे इस वाले क्वेश्चन में ये ब्लैक वाला पार्ट काम नहीं आएगा. सिर्फ जो रेड में लिखा हुआ है दैट इज ट्रू. तो एलेक्स उसने कहा कि अमेरिका में एक इंसान है, तो उसके अलावा क्या एक होगा मिनिमम या मैक्सिमम 2 होंगे, इसमें से क्या ट्रू होगा.
तो लेट्स से एटलीस्ट वन वाला ट्रू है, तो इसको मैं दो लेके चलता हूँ फॉर द टाइम बिंग, अमेरिका में रेफ्यूजी रिलोकेशन। तो इफ इट इज़ टू और ये पूरा कॉलम हमारा सिक्स का है, तो 2 + 2 = 4, यहाँ पे टू आना चाहिए, और ये हमें फोर बनाना है, तो दीज टू विल बी वन एंड वन, तो ये फोर हो जाएगा, सिक्स हो गया। अब इसको सिक्स बनाना है पॉपुलेशन वाले कॉलम को, तो 2 + 1 = 3 + 1 = 4, 4 + 2 = 6, दैट विल बी टू, एंड 2 + 2 = 4, 4 + 1 = 5, 5 + 3 = 8, तो दैट विल बी 3। सो दिस इज़ वन पॉसिबिलिटी, तो एटलीस्ट वन तो हमें रखना ही पड़ेगा, क्योंकि वन रख के यहाँ काम नहीं चलेगा, दो तो हमें करना ही पड़ेगा, अदरवाइज किसी न किसी में यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाएगी। एटमोस्ट टू ही हो सकते हैं, क्योंकि तीन से ज़्यादा तो हो नहीं सकता, इसके लिए तो मेरे को चेक भी नहीं करना, बिकॉज यू कैन नॉट हैव मोर देन थ्री इन एनी कॉलम। और थ्री वाला अरेंजमेंट हम इससे पहले क्वेश्चन में देख चुके हैं, 1 2 1 3 1 3, दैट इज़ वन पॉसिबल अरेंजमेंट। सो सेकेंड वाला तो ट्रू हो ही जाएगा, एंड फर्स्ट वाला भी ट्रू है, सो तो बोथ आर ट्रू, ऑप्शन नंबर थ्री विल बी द राइट वन। नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। चार्ट्स एंड डायग्राम्स वेरी फ्रीक्वेंटली आस्क्ड इन डेटा इंटरप्रिटेशन, इसमें क्वेश्चंस आपके बार ग्राफ, लाइन ग्राफ, हिस्टोग्राम्स, स्पाइडर वेब, पाई चार्ट्स एटसेट्रा, ये सारे इसी टॉपिक में आते हैं। सो वी आर सॉल्विंग ए क्वेश्चन ऑन पाई चार्ट, क्योंकि पाई चार्ट काफ़ी फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है इन एग्जाम्स। सो इन दिस क्वेश्चन यू आर गिवन टू पाई चार्ट्स, 2001 का डेटा है, 2011 का डेटा है, किस चीज़ का, रिगार्डिंग द सेल्स ऑफ 5 मॉडल्स ऑफ द कार्स, और उसके ऊपर कुछ क्वेश्चन है। तो अगेन वील यूज़ द सेम अप्रोच, फर्स्ट ट्राई टू मेक सेंस आउट ऑफ द डेटा क्या आपको गिवन है, एंड देन लुक एट द क्वेश्चंस उसमें क्या पूछा हुआ है, एंड कैन यू फिल द गैप बिटवीन द डेटा एंड द क्वेश्चन आस्क। तो डेटा में आपको क्या है, 2010 और 2011 का डेटा है, 5 मॉडल्स का, उनका परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूशन दिया गया है, तो ऑल्टो 32%, स्विफ्ट 24% एंड सो ऑन। लेकिन 2011 में इट इज़ नॉट परसेंटेज, इट इज़ द सेंट्रल एंगल, तो ऑल्टो इज 111 डिग्री, दिस इज 67 डिग्री एंड सो ऑन। तो एक में परसेंटेज है, इस एक में एंगल है। अब क्वेश्चन आपके पास दो है, पहला कहता है इफ 2010 सेल्स फॉर ऑल कार मॉडल्स इज 80,000 एंड दीज हैव ग्रोन बाई 25% इन 2011, 2010 की सेल्स थी 80,000 और ये 25% से बढ़ गई है 2011 में, 25% मतलब 1/4 ऑफ 80,000 इज 20,000, तो यानी 20,000 और बढ़ गई है, तो यानी 100,000 हो गई है इन 2011। वट इज द अप्रॉक्सीमेट इंक्रीज इन द नंबर ऑफ फिगो कार सोल्ड इन 2011 ओवर 2010। तो फिगो का डेटा देख लेते हैं, 9% था 2010 में, तो 9% ऑफ 80,000, 1% होता है, ध्यान रखिए 1/100, किसी भी वैल्यू को आप 100 से डिवाइड कर दीजिए तो उसका 1% निकल जाता है, तो इसका 1% होगा 800, तो 9% कितना हो जाएगा, 800 × 9, 7200, दैट इज 9%। सिमिलरली यहाँ पे आपको डिग्रीज में दिया गया था 44 डिग्री, और हमें पता है कि 100% इक्वल्स टू 360 डिग्री, क्योंकि पूरा एंगल होता है 100 360 डिग्री का, और टोटल परसेंटेज होती है 100%, सो 100% इक्वल्स टू 360 डिग्री, ये ध्यान रखिएगा, ये भी इन क्वेश्चन में काम आएगा आपको। तो 44 डिग्री एंगल कितना होगा वो बताना है, तो 44 अपॉन 360 इंटू टोटल वैल्यू जो थी 100,000, सो दैट विल कम आउट टू बी समवेयर अराउंड 12,200 अप्रॉक्सीमेटली, क्योंकि आपको अप्रॉक्सीमेट इंक्रीज बताना है क्वेश्चन में, ना कि एग्जैक्ट। तो कितना इंक्रीज हुआ, 7200 से 12,200 तक, यानी अप्रॉक्सीमेटली 5,000 का इंक्रीज हो गया। सो 5,000 के जो क्लोजेस्ट ऑप्शन हो, दैट शुड बी द आंसर, करेक्ट वन है ऑप्शन नंबर वन। दूसरा क्वेश्चन कहता है इफ द 2010 सेल्स फॉर ऑल कार मॉडल्स इज 80,000 एंड दीज हैव ग्रोन अप बाय 25% इन 2011, यानी अगेन सेम थिंग, दिस इज 80,000, दिस इज 100,000, हाउ मेनी मॉडल्स हैव ग्रोन मोर देन द एवरेज ग्रोथ रेट। एवरेज ग्रोथ रेट क्या था, 25% जो कि दिया गया क्वेश्चन में,
तो कितने मॉडल ऐसे थे इंडिविजुअली जो 25% से ज़्यादा ग्रो करें? तो हेयर यू नीड टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट। अगर 2010 में किसी मॉडल की ग्रोथ 10% थी और 2011 में भी वो 10% था, मार्केट शेयर सॉरी, तो अगर मार्केट शेयर पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ा, सो इट विल इंक्रीज बाय द एवरेज ग्रोथ रेट विच इज 25%। दैट यू नीड टू कंसिडर, क्योंकि अगर उसको मार्केट शेयर सेम है तो जो इंडस्ट्री जिस रेट से ग्रो करेगी उसी रेट से वो पर्टिकुलर मॉडल भी ग्रो करेगा, विच इज 25% इन दिस केस। इफ दिस इज 10% एंड दिस इज ग्रेटर देन 10%, देन इट विल ग्रो मोर देन द एवरेज इंडस्ट्री रेट। इफ इट इज 10% एंड इफ इट इज लेस देन 10%, देन इट विल ग्रो एट लेस देन द इंडस्ट्री एवरेज ग्रोथ रेट। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। तो व्हाट यू नीड टू कैलकुलेट, कितने ऐसे मॉडल्स हैं जिसमें 2011 की वैल्यू ज्यादा है, क्योंकि आपको बताना हाउ मेनी मॉडल्स हैव ग्रोन मोर देन द एवरेज ग्रोथ रेट। तो मोर देन एवरेज ग्रोथ रेट से जो इंक्रीज करेगा उसमें 2010 का परसेंटेज ज्यादा होगी, सॉरी 2011 की परसेंटेज ज्यादा होगी एज कम्पेयर टू 2010। तो लेट्स ट्राई टू फिगर आउट हमारे पास कितने मॉडल्स थे। तो फिगो यहाँ पे 9% है। अब यहाँ पे है 44 डिग्रीज, तो यू नीड टू कन्वर्ट आइदर डिग्रीज इनटू परसेंटेज और परसेंटेज इनटू डिग्रीज। तो अब इसमें क्या कन्वर्ट करें? तो इन सच क्वेश्चन ऑलवेज कन्वर्ट परसेंटेज इनटू डिग्रीज, विच इज ईजियर एज कम्पेयर टू कन्वर्टिंग डिग्रीज इनटू परसेंटेज, क्योंकि मैंने अभी बताया था आपको 100% वी नो दैट इक्वल्स 360 डिग्री, सो 10% विल बी इक्वल टू 36 डिग्री एंड 1% विल बी इक्वल टू 3.6 डिग्री। तो इससे हम इजीली परसेंटेज को डिग्रीज में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे फिगो था 44 डिग्री, यहाँ पे 9%। अब 10% होता है 36 डिग्री, तो 9% तो और कम होगा, दैट मीन्स इट इज लेस देन 44, इतना तो पक्का है। दैट मीन्स 2011 की वैल्यू ज़्यादा है, तो एक वैल्यू तो हम ये कंसिडर करेंगे फिगो, क्योंकि मैंने कहा था जिसमें 2011 की वैल्यू ज़्यादा आएगी वो एवरेज ग्रोथ से ज़्यादा इंक्रीज करेगा। तो वन इज फिगो फॉर श्योर। होंडा सिटी पे चलते हैं, यहाँ पे 56 डिग्री है। अब यहाँ पे देख रहे हैं 56 से कम है या ज़्यादा है, 14%। 10% होता है 36, तो 5% हो जाएगा 18, तो यानी 15% विल बी इक्वल टू 54 डिग्री। और ये तो 14% है, तो विच विल बी लेस देन 54, तो यानी यहाँ पे वैल्यू लेस देन 56 आएगी। तो अगेन होंडा सिटी विल बी मोर इन 2011, तो ये भी कंसिडर करेंगे। I-10 पे आते हैं, यहाँ पे 82 डिग्री है, यहाँ पे 21% है, तो 20% होगा 72, 1% होगा 3.6, तो 72 प्लस 3.6 75.6 डिग्री, तो अगेन दिस इज मोर। स्विफ्ट यहाँ पे 67% है, यहाँ पे 24%। अब 21% ही हमारा 75.6 आया था, तो 24 तो और ज़्यादा होगा, दैट मीन्स स्विफ्ट में 2011 की वैल्यू कम है, तो इसको हम कंसिडर नहीं करेंगे। ऑल्टो यहाँ पे 111 डिग्री था, यहाँ पे 32%, हमें पता है 32% विल बी 108, 30% इज 108, 3 times of 10%, बचा 2% और विच इज 7.2, तो 108 प्लस 7.2 इज 115.2। तो अगेन 2011 की वैल्यू कम है, तो इसको भी हम कंसिडर नहीं करेंगे। सो देर आर थ्री वैल्यूज जिसमें 2011 इज मोर, तो यानी वो एवरेज इंडस्ट्री ग्रोथ से ज़्यादा ग्रो करेगा, विच इज सेकेंड ऑप्शन। सो देर आर थ्री सच वैल्यूज, सो दैट इज हाउ यू कैन कैलकुलेट, जिसमें पाई चार्ट आपका डिग्रीज और परसेंटेज में होगा। बहुत ही फ्रीक्वेंटली आज क्वेश्चन है, इसलिए मैंने इसको कवर किया था। नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन। नेक्स्ट टॉपिक आता है आपका वेन डायग्राम्स। इसको आपसे कई बार क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में भी पूछ लिया जाता है, सेट थ्योरी में। सो लेट मी डिस्कस द कॉन्सेप्ट फर्स्ट। यूजुअली मैक्सिमम जितने भी क्वेश्चन आते हैं उसमें देर आर थ्री वेरिएबल्स, सो आई विल बी डिस्कसिंग द वेन डायग्राम फॉर थ्री वेरिएबल। तो एक्सटेंडेड वेन डायग्राम होता है इसका, वेरिएबल वन, वेरिएबल टू एंड वेरिएबल थ्री। इफ लेट्स से इट इज ए, दिस इज बी, दिस इज सी, सो ये जो पार्ट है यहाँ पे, दिस इज बोथ ए एंड बी, जो ए और बी में कॉमन है, जो बी और सी में कॉमन है, दैट इज बी एंड सी, और दिस पार्ट इज कॉमन इन सी एंड ए।
और ये जो कॉमन पार्ट है ये ऑल द थ्री आ गया इसमें, ए बी एंड सी. दिस इज ए बी सी, सो दिस विल बी ओनली ए, दिस पार्ट विल बी ओनली बी एंड दिस पार्ट इज ओनली सी. तो ध्यान रखिएगा जब ओनली ए कहा जाए तो सिर्फ इसकी बात हो रही है. अगर ओनली वर्ड नहीं है, ए लिखा हुआ है सिर्फ, तो ये पूरे सर्कल की बात हो रही है. तो ये कंफ्यूजन दूर कर लीजिएगा. ए एंड बी ये पूरा पार्ट है, दिस एंटायर थिंग. उसमें से अगर ये तीनों वाला निकाल दे तो ये जो पार्ट बचेगा दैट विल बी ए एंड बी बट नॉट सी. सिमिलरली दिस पार्ट इज बी एंड सी बट नॉट ए एंड दिस पार्ट इज ए एंड सी बट नॉट बी. अब इसमें एक सिंपल सा फंडा है, वो आप एक थंब रूल याद कर लीजिएगा. ए प्लस बी प्लस सी माइनस ए बी माइनस बी सी माइनस सी ए प्लस ए बी सी दैट विल बी इक्वल टू टोटल माइनस नन. तो ये फॉर्मूला इसमें बड़े काम का है, जो कि काफ़ी क्वेश्चंस इससे सॉल्व हो जाते हैं. ए प्लस बी प्लस सी माइनस ए बी माइनस बी सी माइनस सी ए प्लस ए बी इक्वल टू टोटल माइनस नन. तो कई बार क्वेश्चन में आता है देर आर टोटल 100 स्टूडेंट्स, उसमें से 20 लोग ऐसे हैं जो किसी भी एक्टिविटी में पार्ट नहीं लेते हैं, और उसके बाद आपको इन तीनों का डेटा दिया होगा. सो यू कैन डायरेक्टली यूज दिस फॉर्मूला. एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जो कि कैट में आया था. अ सर्वे ऑन अ सैंपल ऑफ 25 न्यू कार्स बींग सोल्ड एट अ लोकल ऑटो डीलर वॉज कंडक्टेड टू सी विच ऑफ द थ्री पॉपुलर ऑप्शन एयर कंडीशनिंग रेडियो एंड पावर विंडोज वर ऑलरेडी इंस्टॉल्ड. सो देर आर थ्री वेरिएबल्स, तो हमारा वही सेम डाइग्राम बनेगा 1, 2 एंड 3. सो वी हैव एयर कंडीशनिंग, वी हैव रेडियो एंड वी हैव पावर विंडोज. पहला स्टेटमेंट कहता है 15 है एयर कंडीशनिंग, तो एयर कंडीशनिंग वाला पूरा सर्कल इज 15. 2 हैड एसी एंड पावर विंडोज बट नो रेडियोज, तो एसी और पावर विंडोज तो हैं बट रेडियो नहीं है, दैट मीन्स दिस पार्ट इज इक्वल टू 2. 12 हैड रेडियो, तो रेडियो वाला पूरा सर्कल इज 12. 6 हैड रेडियो, 6 हैड सॉरी एयर कंडीशनिंग एंड रेडियो बट नो पावर विंडोज, तो एयर कंडीशनिंग एंड रेडियो बट नो पावर विंडो दैट इज 6. 11 हैड पावर विंडोज, तो पावर विंडो वाला सर्कल इज 11. 4 हैड रेडियो एंड पावर विंडोज, रेडियो एंड पावर विंडोज, सो दैट एंटायर थिंग इज 4. ध्यान दीजिएगा पहले स्टेटमेंट में था 2 हेड एयर कंडीशनिंग एंड पावर विंडोज बट नोट रेडियोज, तो यहाँ पे बट वाली कंडीशन नहीं है, सिर्फ आपसे कहा गया रेडियो एंड पावर विंडोज, तो रेडियो और पावर विंडो में जो भी कॉमन है दैट इज 4. एंड 3 हेड ऑल द 3 ऑप्शन, ऑल द 3 में आ जाएगा 3. तो ये पूरा एरिया 4 का है, उसमें से 3 इधर चला गया तो यहाँ पर बचेगा 1. अब आपसे कहा गया व्हाट इज द नंबर ऑफ कार्स दैट हैड नन ऑफ द ऑप्शन, तो टोटल आपके पास है 25. ए बी सी की वैल्यू अलग अलग आपको दे दी गई है. ए बी इज 6 प्लस 3 9, बी सी इज 4, दिस इज 5 3 प्लस 2. ए बी सी की वैल्यू आपके पास है, या तो आप सीधा सा फॉर्मूला लगा के आंसर निकाल लीजिए जो मैंने अभी फॉर्मूला बताया था, या आप इस डायग्राम में कैलकुलेट करके आंसर निकाल लीजिए. आपसे कहा गया है कि विच हैड नन ऑफ द ऑप्शन, तो हमें पता है दिस एंटायर ए सी सर्कल इज 15. अब रेडियो वाला पूरा 12 है, उसमें से 6 और 3 9 और 1 10 तो चला गया, यहाँ पे 2 बचेगा. पावर विंडो का पूरा 11 का था, उसमें से 2 प्लस 3 5 प्लस 1 6 चला गया तो 5 बचेगा. दैट मीन्स 15 तो ये ए सी वाले प्लस 2 प्लस 1 प्लस 5, ये तीनों, तो यानी टोटल जो है हमारे पास 23 है. और स्टार्ट किया था हमने सर्वे 25 से, तो यानी नन ऑफ द ऑप्शन बचेगा 25 माइनस 23 विच इज 2. तो आइदर यू कैन यूज दिस अप्रोच ऑफ काउंटिंग और यू कैन यूज द फॉर्मूला डायरेक्टली. लेट्स मूव ऑन टू अवर नेक्स्ट क्वेश्चन. नाउ वी आर मूविंग टूवर्ड्स लॉजिकल रीजनिंग, और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो 100% आता ही है एग्जाम में, दैट इज अरेंजमेंट्स, आइदर लीनियर सर्कुलर और कॉम्प्लेक्स अरेंजमेंट. तो इसमें आप क्या कर सकते हैं, हाउ टू अप्रोच दीज क्वेश्चन. आपके पास बहुत सारी इंफॉर्मेशन होगी एंड यू नीड टू अरेंज दैट इंफॉर्मेशन इन सम ऑर्डर सो दैट इट इज ईजियर टू गेट द आंसर.
तो सबसे पहले फाइंड करिएगा इसमें हाउ मेनी वेरिएबल्स यू आर डीलिंग विथ, कितने वेरिएबल्स आपके पास हैं. तो लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड इट विद द क्वेश्चन दैट वी हैव ऑन योर स्क्रीन. ड्यूरिंग द कल्चरल वीक ऑफ एन इंस्टीट्यूट 6 कॉम्पिटिशन वर कंडक्टेड. द कल्चरल वीक वर इनॉग्रेटेड इन द मॉर्निंग ऑफ 19th अक्टूबर वेंसडे, कंटिन्यू टिल 26th अक्टूबर. तो एक तो हमारे पास डेट है इसमें, एक वेरिएबल तो यही आ गया, डे है हमारे पास. इन द स्पैन ऑफ 8 डेज 6 कॉम्पिटिशन, और उसके बाद कॉम्पिटिशन का नाम है, उनके नाम दिए गए हैं. वर ऑर्गेनाइज विद वेरियस कल्चरल प्रोग्राम्स एंड देर आर सम फर्दर इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग द कॉम्पिटिशन. तो फर्स्ट ट्राई टू सॉल्व दिस क्वेश्चन, देन कम बैक टू द वीडियो टू चेक द सॉल्यूशन. बिकॉज ऐसे क्वेश्चन में जब तक आप खुद से नहीं करेंगे, इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू सॉल्व इन एग्जाम्स. तो हमारे पास क्या क्या वेरिएबल्स हैं, डे है हमारे पास, डेट है हमारे पास, एंड वी हैव नेम ऑफ द कॉम्पिटिशन. तो लेट्स ट्राई टू सॉल्व इट. We have the day. We also have the date. And we have the name of the competition. अब देखते क्या क्या information थी. 19th October से start हुआ था और 26th October तक चला. 19th को था Wednesday. So 19th Wednesday से start हुआ. 20, 21, 22, 23, 24, 25 and 26 तक चला. सो वेंसडे, देन वी हैव थर्सडे, उसके बाद आएगा फ्राइडे, 22 वुड बी सैटरडे, 23 वुड बी संडे, देन मंडे, ट्यूसडे एंड फाइनली वेंसडे से स्टार्ट होके वेंसडे को ही खत्म भी हो जाएगा. सो दैट इज द स्ट्रक्चर वी हैव. फर्स्ट इन्फॉर्मेशन सेज ओनली वन कॉम्पिटिशन वॉज हेल्ड इन अ डे. तो एक दिन में सिर्फ एक ही कॉम्पिटिशन होगा. रॉक बैंड कॉम्पिटिशन वॉज नॉट कंडक्टेड ऑन द क्लोजिंग डे. तो जो क्लोजिंग होगी यानी लास्ट वाले दिन, उस पर रॉक बैंड नहीं आ सकता. सो इसको हम कट कर देते हैं. फ्लैश पी वॉज कंडक्टेड ऑन द डे प्रायर टू डिबेट कॉम्पिटिशन. डिबेट जब भी हुआ, उससे जस्ट पहले हुआ है फ्लैश पी. सो ये दोनों एक साथ आएंगे इस ऑर्डर में. तो ऐसे क्वेश्चन में ध्यान रखिएगा, एक एक करके आपको चलना है पर स्टेटमेंट वाइज, और जो जो आप टेबल में कॉन्क्रीट इन्फॉर्मेशन रख सकते हैं वो रखिएगा पहले, रादर देन यूजिंग हिट एंड ट्रायल. तो मैंने फ्लैश पी और डिबेट वाली जो इन्फॉर्मेशन थी उसको अलग से लिखा है, रादर देन पुटिंग इट इन टू द टेबल, क्योंकि अभी मुझे नहीं पता है कि इसको कहाँ रखना है. तो वट एवर इज कॉन्क्रीट इन्फॉर्मेशन, उसी को सिर्फ आप टेबल में रखेंगे. अगला स्टेटमेंट, ग्रुप सॉन्ग कॉम्पिटिशन वॉज कंडक्टेड नाइदर ऑन वेंसडे नॉर ऑन सैटरडे. तो वेंसडे को ग्रुप सॉन्ग नहीं हो सकता, तो लास्ट में वेंसडे था, यहाँ पे भी नहीं हो सकता. सैटरडे को भी ग्रुप सॉन्ग नहीं हो सकता, दैट इज गिवन. नन ऑफ द कॉम्पिटिशन वॉज कंडक्टेड ऑन थर्सडे एंड संडे. थर्सडे और संडे को कोई कॉम्पिटिशन हुआ ही नहीं. सो देर इज नो कॉम्पिटिशन ऑन थर्सडे, no competition on Sunday. Street play competition was held on Monday. Monday ko hua hai street play. So where is Monday? This is Monday. That is street play. And last statement says there was a gap of 2 days between debate and group song. तो debate और group song के बीच में 2 दिन का gap था. अब group song जो है यहाँ पे नहीं आ सकता, या तो वो इधर आएगा, ये ग्रुप सॉन्ग हो सकता है, यहाँ पे नहीं आ सकता, या फिर इधर आएगा. तो दो ही जगह बची ग्रुप सॉन्ग के लिए. डिबेट और ग्रुप सॉन्ग के बीच में 2 दिन का गैप है. अगर मैं इसको ऊपर रख दूँ ग्रुप सॉन्ग को, तो डिबेट ऊपर तो जा नहीं सकता, क्योंकि 2 दिन का तो आपको गैप ही रखना है. तो 2 दिन का गैप रखोगे तो ये 2 दिन का गैप हो जाएगा, यहाँ पे डिबेट वैसे नहीं आ सकता. दैट मीन्स ग्रुप सॉन्ग को आप फ्राइडे को तो नहीं रख सकते, ग्रुप सॉन्ग हैज़ टू बी देयर ओनली. अब डिबेट कहाँ हो सकता है, 2 दिन का गैप, 1, 2, दैट इज डिबेट. और डिबेट के साथ हमें पता है फ्लैश पी उससे जस्ट ऊपर आएगा, दैट इज फ्लैश पी. अब रॉक बैंड सबसे नीचे नहीं आ सकता, तो रॉक बैंड के लिए एक ही जगह बची, दैट हैज टू बी रॉक बैंड. एंड फाइनली एक और बच गया हमारा, सो वी हैव फोक डांस ऑल्सो.
फोक डांस जो बचा वो लास्ट में आ जाएगा. सो दैट इज आर कंप्लीट अरेंजमेंट. सो दैट इज हाउ यू आर गोइंग टू अरेंज इन दीज काइंड ऑफ क्वेश्चन. ऐसे क्वेश्चन में ध्यान रखिएगा, जल्दबाजी मत करिएगा एंड ऑलवेज स्टार्ट विद अ फ्रेश पेज, क्योंकि अगर आप एक ही पेज पे सब कुछ करते रहेंगे देन यू कैन बिकम कन्फ्यूज. तो DILR में एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा, ऑलवेज स्टार्ट विद अ फ्रेश पेज. पेजेस आपको काफ़ी मिलते हैं एग्जाम में. लेट्स हैव अ लुक एट द क्वेश्चंस. पहला था द कल्चरल वीक स्टार्टेड विद विच कॉम्पिटिशन. तो सबसे पहले क्या था, रॉक बैंड से स्टार्ट हुआ भाई, तो रॉक बैंड इज फोर्थ ऑप्शन. उसके बाद अगला क्वेश्चन, हाउ मेनी डेज गैप इज देयर बिटवीन रॉक बैंड एंड ग्रुप सॉन्ग. तो रॉक बैंड एंड ग्रुप सॉन्ग में कितना गैप था, तो रॉक बैंड इज हियर, ग्रुप सॉन्ग इज दिस. 1 2 3 4 5, 5 days का गैप था. सो द करेक्ट आंसर इज दिस वन. विच पेयर ऑफ कॉम्पिटिशन वॉज कंडक्टेड ऑन वेंसडे. वेंसडे को क्या क्या हुआ, वेंसडे को हुआ है यहाँ पे रॉक बैंड हुआ है, और अगले वेंसडे को हुआ है फोक डांस. सो रॉक बैंड एंड दिस वन, थर्ड ऑप्शन. नेक्स्ट क्वेश्चन, विच कॉम्पिटिशन एग्जैक्टली प्रिसीड्स द स्ट्रीट प्ले. स्ट्रीट प्ले से एकदम पहले क्या आता है, एग्जैक्टली प्रिसीड्स द स्ट्रीट प्ले. प्रिसीड मतलब पहले, तो उससे पहले आता है डिबेट. दिस आंसर हैज टू बी डिबेट. फ्लैश पी कॉम्पिटिशन फॉलोज विच कॉम्पिटिशन. तो फ्लैश पी किसको फॉलो करेगा, यानी किसके बाद आएगा फ्लैश पी, तो फ्लैश पी आएगा रॉक बैंड के बाद. सो द आंसर हियर इज रॉक बैंड. सो दिस इज अबाउट अरेंजमेंट्स. लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन. नेक्स्ट टॉपिक वी हैव इज क्रिटिकल पाथ. लास्ट ईयर क्रिटिकल पाथ के ऊपर एक क्वेश्चन आया था, दैट आई हैव सॉल्व इज अनदर वीडियो ऑन लॉजिकल रीजनिंग. सो इफ यू आर फॉलोइंग द चैनल यू कैन फाइंड द क्वेश्चन ऑफ कैट 2017 ऑन क्रिटिकल पाथ. इसका एक और क्वेश्चन हम कर लेते हैं आज. दिस क्वेश्चन इज सेइंग, टू डेज थर्सडे एंड फ्राइडे आर लेफ्ट फॉर कैंपेनिंग बिफोर अ मेजर इलेक्शन एंड द सिटी एडमिनिस्ट्रेशन हैज़ रिसीव रिक्वेस्ट फ्रॉम 5 पॉलिटिकल पार्टीज फॉर टेकिंग आउट देयर प्रोसेशंस अलॉन्ग द फॉलोइंग रूट्स. तो एक पर्टिकुलर रूट या पाथ आपको दिया जाएगा ऐसे क्वेश्चन में. फॉर एग्जाम्पल कांग्रेस के लिए ACDE, बीजेपी के लिए ABD एंड सो ऑन. अब उसने कहा कि स्ट्रीट B to D, बी से डी वाली जो ये वाली स्ट्रीट है, दैट कैन नॉट बी यूज फॉर पॉलिटिकल प्रोसेशन ऑन थर्सडे. तो थर्सडे को B to D वाली स्ट्रीट आप यूज नहीं कर सकते. तो यानी जहां जहां भी जिस जिस पार्टी में बी और डी आएगा वो थर्सडे को नहीं आ सकती. सो बीजेपी में यहां पे दिख रहा है मुझे B to D, तो बीजेपी कैन नॉट बी ऑन थर्सडे. सो बीजेपी हैज टू बी ऑन फ्राइडे, क्योंकि 2 ही दिन है हमारे पास. थर्सडे को आ नहीं सकती क्योंकि वो रूट ही आप यूज नहीं कर सकते. एंड द डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन हैज अ पॉलिसी ऑफ नॉट अलाउइंग मोर देन 1 प्रोसेशन टू पास अलॉन्ग द सेम स्ट्रीट ऑन द सेम डे. और एक ही दिन में एक ही स्ट्रीट पे एक से ज़्यादा प्रोसेशन नहीं आ सकता. तो अगर बीजेपी फ्राइडे को आ गई है तो फ्राइडे को आप जो बीजेपी के साथ कॉमन स्ट्रीट्स होंगी उसमें किसी और को नहीं दे सकते. फॉर एग्जाम्पल DE जो है वो कांग्रेस को भी यूज़ करना है और DE बीजेपी को भी यूज़ करना है, तो आप इन दोनों को एक ही दिन अलाउ नहीं कर सकते. तो अगर बीजेपी फ्राइडे को है देन कांग्रेस हैज़ टू बी ऑन थर्सडे. That is also true. However, the administration must allow all the parties to take out possession during these 2 days. दो ही दिन में आपको सब खत्म करना है. तो अब हमें कांग्रेस और बीजेपी का पता लग गया, बाकियों को देखते हैं. अब बीजेपी के पास AB वाला रूट है, SP के पास भी AB वाला रूट है, यानी SP और बीजेपी भी एक दिन में नहीं आ सकते. तो अगर बीजेपी फ्राइडे है तो SP has to be Thursday. BSP के पास BC वाला रूट है, SP के पास भी BC वाला रूट है, तो SP और BSP सेम डे पे नहीं आ सकते, तो दैट हैज टू बी फ्राइडे. सो लेट्स हैव अ लुक एट द क्वेश्चंस फर्स्ट. पहला क्वेश्चन कहता है कांग्रेस प्रोसेशन कैन बी अलाउड. कांग्रेस तो हम निकाल चुके हैं, कांग्रेस इज थर्सडे, सो दैट इज ओनली ऑन थर्सडे, क्योंकि फ्राइडे पे तो आ नहीं सकता वो बीजेपी की वजह से. दूसरा, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ट्रू. कांग्रेस एंड SP कैन टेक आउट देयर प्रोसेशन ऑन द सेम डे, नॉट ट्रू बताना है हमें. तो क्या कांग्रेस और SP सेम डे पे आ सकते हैं? कांग्रेस इज थर्सडे, SP इज थर्सडे, सो दैट इज ट्रू. हमें बताना है नॉट ट्रू, दिस इज नॉट करेक्ट. CPM प्रोसेशन कैन नॉट बी अलाउड ऑन थर्सडे. BJP प्रोसेशन कैन ओनली टेक प्लेस ऑन फ्राइडे, दैट इज ऑल्सो ट्रू. ये हमने निकाल लिया ऑलरेडी.
कांग्रेस एंड बीएसपी कैन टेक आउट देयर पोजिशन ऑन द सेम डे. कांग्रेस और बीएसपी भी निकाल चुके थे. कांग्रेस इज थर्सडे, बीएसपी इज फ्राइडे. नो दे कैन नॉट टेक ऑन सेम डे. सो क्लियरली दिस इज नॉट ट्रू. कांग्रेस एंड बीएसपी कैन नॉट टेक आउट देयर पोजिशन ऑन द सेम डे. सो दैट इज हाउ यू कैन सॉल्व क्वेश्चन ऑन क्रिटिकल पाथ. इफ यू वॉन्ट टू सॉल्व द क्वेश्चन ऑफ लास्ट ईयर, चेक थ्रू द लॉजिकल रीजनिंग सीरीज दैट वी हैव स्टार्टेड ऑन आवर यूट्यूब चैनल. उसमें आपको क्रिटिकल पाथ के और क्वेश्चन भी मिल जाएंगे. लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन. एंड दिस इज अगेन ए वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, लॉजिकल कंडीशंस एंड ग्रुपिंग. इसमें आपको ग्रुप्स बनाने होते हैं एंड देर आर सर्टन कंडीशंस गिवन. उन कंडीशन के बेसिस पे आपको ग्रुपिंग करनी होती है. देन देर आर सर्टन ऑप्शन एंड यू नीड टू फाइंड आउट विच ग्रुप इज फीजिबल विच इज नॉट. तो ऐसे क्वेश्चन में हमेशा ध्यान रखिएगा, फॉलो द मेथड ऑफ एलिमिनेशन. मेथड ऑफ एलिमिनेशन मीन्स यू नीड टू एलिमिनेट द रॉन्ग चॉइस फर्स्ट रादर देन सेलेक्टिंग द राइट वन. तो जो गलत है सबसे पहले उसको हटा दो, जो लास्ट में बच जाएगा दैट विल बी द करेक्ट ऑप्शन. दैट इज द जनरली यूज अप्रोच इन द क्वेश्चन ऑफ लॉजिकल कंडीशन एंड ग्रुपिंग. लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड विद द हेल्प ऑफ वन एग्जाम्पल. द क्वेश्चन इज सेइंग द हेड ऑफ ए न्यूली फॉर्म गवर्नमेंट डिजायर्स टू अपॉइंट 5 ऑफ द 6 इलेक्टेड मेंबर्स ए बी सी डी ई एफ ऑन द पोर्टफोलियोज ऑफ होम, पावर, डिफेंस, टेलीकॉम एंड फाइनेंस. एफ डज नॉट वॉन्ट एनी पोर्टफोलियो इफ डी गेट्स वन ऑफ द 5. So if D gets anything, then F will not get anything. C wants either home or finance or no portfolio. So C कहता है मुझे या तो home मिलेगा या finance मिलेगा, इसके अलावा कुछ नहीं मिलेगा. B says that if D gets either power or telecom, तो अगर D को मिला power या telecom में से कुछ एक, then she must get the other one. तो B को मिलना चाहिए दूसरे वाला, यानी अगर इसको power मिला तो इसको telecom दे दो, उसको टेलीकॉम मिला तो उसको पावर दे. दैट इज द कंडीशन. एंड ई इंसिस्ट ऑन अ पोर्टफोलियो इफ ए गेट्स वन. अगर ए को कुछ मिला है देन ई हैज टू गेट वन. सो दीज आर द कंडीशंस. अब विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ वैलिड असाइनमेंट. इन चार ऑप्शन में से कौन सा वैलिड है? तो अगेन एज आई सेड, यूज द मेथड ऑफ एलिमिनेशन. सबसे पहले वो देखिए जो वैलिड नहीं है. कौन सा वैलिड नहीं होगा? जो कंडीशन फॉलो नहीं करेगा वो वैलिड नहीं होगा. सिंपल सी बात है. तो लेट्स ट्राई टू फिगर आउट कि कौन सा वैलिड नहीं है. हमें कंडीशन दी गई थी सी को होम और फाइनेंस ही मिल सकता है. यहाँ पे सी को डिफेंस दिया हुआ है. दैट इज नॉट वैलिड क्लियरली. सो फर्स्ट ऑप्शन इज एलिमिनेटेड. एक कंडीशन ये थी कि एफ डज नॉट वांट एनी पोर्टफोलियो इफ डी गेट्स वन ऑफ द 5. अगर डी को कुछ भी मिला तो एफ को कुछ नहीं मिलेगा. यहाँ पे डी को मिल चुका है और एफ को भी दे दिया आपने फाइनेंस. सो दैट इज नॉट ट्रू. और लास्ट ऑप्शन में भी आपको सी, लास्ट ऑप्शन में हमें सी को टेलीकॉम दिया हुआ है. सी होम और फाइनेंस ही ले सकता है सिर्फ. सो दैट इज ऑल्सो इनकरेक्ट. सो द ओनली करेक्ट चॉइस लेफ्ट टू अस इज ऑप्शन नंबर 2. नेक्स्ट क्वेश्चन सेज इफ ए गेट्स होम एंड सी गेट्स फाइनेंस देन विच इज नॉट अ वैलिड असाइनमेंट ऑफ डिफेंस एंड टेलीकॉम. ए को होम मिला है, सी को फाइनेंस मिला है, तो सी को फाइनेंस मिल सकता है, दैट इज फाइन. अब डी डिफेंस बी टेलीकॉम, एफ डिफेंस बी टेलीकॉम, बी ई बी एंड डी. बी और डी की एक कंडीशन हमें दी गई थी कि इफ डी गेट्स पावर और टेलीकॉम देन बी शुड गेट द अदर वन. सो विच इज नॉट अ वैलिड असाइनमेंट. नॉट वैलिड हमें बताना है. यहां पे बी और डी दिया गया है, यहां पे भी बी और डी दिया गया. तो इफ डी गेट्स टेलीकॉम, इफ डी गेट्स टेलीकॉम देन बी शुड हैव गॉट पावर नॉट डिफेंस. So that should be the one which is not valid. अब पहले वाले में क्या है? पहले में D is defense, B is telecom. Condition हमारी तब valid होती है if D gets either power or telecom. यहाँ पे तो D को power और telecom में से कुछ मिला नहीं है, तो B को कुछ भी मिल सकता है, तो that is valid. So the invalid one is the fourth option. So this is how you are going to solve questions on logical conditions. Try to figure out which is which can be eliminated easily. और eliminate करके answer निकालिए rather than making the right selection. अब चलते हैं next question पे. Numerical logic में आपको क्या होगा? Logical reasoning के question होंगे and they will be related to some numbers. If you are following the YouTube channel numerical logic पे I have a complete lecture of 2 hours. तो search करिएगा study bus के channel पे.
You will get a complete lecture on numerical logic. That's why I will not discuss the concepts per se. A question is kaam kar lete hai. Concepts ke liye you can refer to that lecture. An intelligence agency forms a code of two distinct digits selected from 0 to 9 such that the first digit of the code is non-zero. तो दो डिजिट का कोड है, पहली डिजिट पे जीरो नहीं आ सकता. द कोड हैंड रिटन ऑन ए स्लिप कैन हाउएवर पोटेंशियली क्रिएट कन्फ्यूजन व्हेन रीड अपसाइड डाउन. तो अगर अपसाइड डाउन पढ़ेंगे तो कन्फ्यूजन क्रिएट हो सकता है. फॉर एग्जांपल 91 में अपीयर है 60, तो नंबर तो 91 है लेकिन अगर आपने उसको अपसाइड डाउन पढ़ लिया यानी इस साइड से देखा, अपसाइड डाउन मतलब इस साइड से देखो तो कुछ अलग, दूसरी साइड से देखो तो कुछ अलग. तो यहाँ से देखा तो 91 दिखा, उधर से देखा तो 16 दिखा. सो दैट इज द कन्फ्यूजन. हाउ मेनी कोड्स आर देयर फॉर विच देयर इज नो सच कन्फ्यूजन. तो कितने कोड ऐसे होंगे इस गिवन कंडीशन के हिसाब से कि कोई भी कन्फ्यूजन ना हो. तो सबसे पहले निकाल लेते तो टोटल कोड्स कितने बन सकते हैं. 9 नंबर्स हैं हमारे पास, सॉरी 10 नंबर्स है 0 to 9. पहले प्लेस पे 0 नहीं आ सकते हैं, यानी पहले प्लेस पे 9 नंबर्स कैन बी देयर. और दो डिस्टिंक्ट डिजिट्स हैं तो यानी दूसरे प्लेस पे जो पहले प्लेस पे डिजिट आई होगी वो नहीं आ सकती. तो 10 नंबर आ सकते थे इस पे लेकिन पहले वाला रिपीट नहीं होगा तो 9 ही बचेंगे इस पे भी. तो 9 नंबर्स कैन बी देयर ऑन फर्स्ट डिजिट, 9 नंबर्स कैन बी देयर ऑन सेकंड डिजिट. तो टोटल कितने होंगे 9 into 9, 81 कोड्स हम बना सकते हैं. दोज हु डू नॉट गेट इट प्लीज रिवाइज योर कॉन्सेप्ट्स ऑफ परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन. तो टोटल कॉम्बिनेशंस आर 81. टोटल कोड्स हम बना सकते हैं 81 बाय यूजिंग दीज 10 डिजिट्स. अब हम देखते हैं कि कन्फ्यूजन किस किस से क्रिएट होगा. कन्फ्यूजन क्रिएट हो सकता है 1 से, क्योंकि अगर 1 को आप सीधा देखो या उल्टा देखो 1 ही दिखेगा. कन्फ्यूजन क्रिएट हो सकता है 8 से, इसको भी आप सीधा उल्टा कैसे भी देखो 8 ही दिखेगा. कन्फ्यूजन हो सकता है 6 में और 9 में. सो दीज आर द 4 नंबर्स दैट विल क्रिएट कन्फ्यूजन. अब आप कह सकते हैं 0 भी कन्फ्यूजन क्रिएट कर सकता है, बट 0 कन्फ्यूजन इसलिए नहीं क्रिएट करेगा क्योंकि फर्स्ट डिजिट पे 0 नहीं आ सकता. तो अगर मैं 10 लिखूं तो इसको आप 01 पढ़ ही नहीं सकते क्योंकि फर्स्ट डिजिट कैन नॉट बी 0. सो इसलिए 0 को हमने कंसिडर नहीं किया. सो देर आर 4 नंबर्स दैट विल क्रिएट कन्फ्यूजन. अब इन 4 नंबर से कितने कोड बन सकते हैं 2 डिजिट के. पहले प्लेस पे 4ों में से कुछ भी आ सकता है, दूसरे प्लेस पे जो पहले प्लेस पे आ चुका है वो रिपीट नहीं होगा, तो 3 ऑप्शन बचेंगे सिर्फ. तो टोटल कोड्स आर 12. तो 81 थे टोटल, उसमें से 12 ऐसे थे जिनमें कन्फ्यूजन क्रिएट होगा. तो 69 ऐसे होने चाहिए जिनमें कन्फ्यूजन नहीं क्रिएट होगा. सो देर आर वेरी हाई चांसेस कि आप 69 आंसर लगा दें. बट देर इज वन मोर कैच. अगर आप ध्यान से देखें तो 69 एंड 96 ये दो ऐसे नंबर हैं जिनमें आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा. अगर आप 69 को सीधा देखें या उधर से देखें वो 69 ही दिखेगा, हालांकि ये 9 और 6 से मिलके बन रहे हैं जो कि हमने कन्फ्यूजन वाले नंबर्स लिए. सिमिलरली 96 को आप इधर से देखो या उधर से देखो 96 ही दिखेगा. सो दीज टू नंबर्स विल नॉट क्रिएट एनी कन्फ्यूजन. तो द आंसर विल नॉट बी 69, इट हैज़ टू बी 71, क्योंकि इन दो नंबर्स में तो आपको कोई कन्फ्यूजन हो ही नहीं रहा है लेकिन हमने इन दोनों को भी हटा दिया था व्हेन काउंटिंग दीज 12. सो द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन विल बी 71. रिवाइज करिएगा इसको, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ऑन द बेसिस ऑफ न्यूमेरिक लॉजिक. लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन. नेक्स्ट कॉन्सेप्ट इज ट्रूथ एंड लाई. इसमें आपको कुछ ट्रू स्टेटमेंट्स दिए जाते हैं, कुछ झूठ में स्टेटमेंट्स दिए जाते हैं एंड यू नीड टू फाइंड आउट द आंसर ऑन द बेसिस ऑफ द गिवन कंडीशंस. तो या तो आप इसमें अजम्पशंस लेके चलिए कि एक स्टेटमेंट को ट्रू मान लीजिए, उसके हिसाब से पूरा अरेंजमेंट बनाइए एंड देन ट्राई टू फिगर आउट वेदर इट इज सेटिस्फाइंग द कंडीशंस और नॉट, या फिर आप ऑप्शंस की हेल्प से इसको सॉल्व करिए. सो लेट्स अंडरस्टैंड दिस विद द हेल्प ऑफ वन क्वेश्चन. क्वेश्चन कहता है व्हाइल बलबीर हैड हिज बैक टर्न्ड अ डॉग रैन इनटू हिज बुचर शॉप स्नैच्ड अ पीस ऑफ मीट ऑफ द काउंटर एंड रैन आउट. बलबीर वॉज मैड व्हेन ही रियलाइज्ड व्हाट हैपेंड. ही हैज 3 other shopkeepers who had seen the dog to describe it. The shopkeepers really didn't want to help Balbir. So each of them made a statement which contained 1 truth and 1 lie. तो आपसे कहा गया कि हर एक आदमी के स्टेटमेंट में एक स्टेटमेंट ट्रू है, एक स्टेटमेंट लाई है. तो शॉपकीपर वन ने अगर कहा कि द डॉग हैड ब्लैक हेयर एंड अ लॉन्ग टेल, इसमें से एक चीज सही हो सकती है, एक गलत होगी. तो
तो या तो उसके ब्लैक हेयर होंगे या लॉन्ग टेल होगी, दोनों एक साथ ट्रू नहीं हो सकती, दोनों एक साथ गलत भी नहीं हो सकती। सिमिलरली शॉपकीपर टू ने कहा कि शॉर्ट टेल एंड ही वोर अ कॉलर, एंड थर्ड वाले ने कहा वाइट हेयर एंड नो कॉलर। तो हर एक आदमी का एक स्टेटमेंट सही है एक गलत है। बेस्ड ऑन द अबव स्टेटमेंट विच आर द फॉलोइंग कुड बी अ करेक्ट स्टेटमेंट, तो आपको पॉसिबली करेक्ट बताना है कौन सा है। पहले कहता है डॉग हैड वाइट हेयर शॉर्ट टेल एंड नो कॉलर, फिर कहता है वाइट हेयर लॉन्ग टेल एंड कॉलर, ब्लैक हेयर लॉन्ग टेल एंड कॉलर, एंड ब्लैक हेयर लॉन्ग टेल एंड नो कॉलर। अभी हमने देखा था ब्लैक हेयर और लॉन्ग टेल एक साथ ट्रू नहीं हो सकते, इसमें से एक तो गलत होगा ही होगा। तो ब्लैक हेयर और लॉन्ग टेल एक साथ ट्रू नहीं हो सकते, दिस इज इनकरेक्ट। ब्लैक हेयर लॉन्ग टेल इनकरेक्ट। अब बचे पहले दो ऑप्शन, वाइट हेयर और नो कॉलर भी एक साथ ट्रू नहीं हो सकते, तो वाइट हेयर नो कॉलर, वाइट हेयर एंड अ कॉलर। सो वाइट हेयर नो कॉलर कैन नॉट बी ट्रू साइमल्टेनियसली, सो द करेक्ट आंसर हेयर इज ऑप्शन नंबर टू। सो ट्रू एंड फॉल्स स्टेटमेंट में आइदर यू कैन यूज मेथड ऑफ एलिमिनेशन और यू कैन मेक सर्टन अजम्पशंस एंड ट्राई टू सेटिस्फाई द गिवन कंडीशंस। लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन। डेटा सफिशिएंसी इज अगेन ए वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, बहुत ही फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है मैनेजमेंट एग्जाम्स में। इसमें आपको ध्यान ये रखना होता है कि यू नीड नॉट टू गेट द एग्जैक्ट आंसर, आपको एग्जैक्ट आंसर नहीं बताना होता, आपको सिर्फ ये बताना होता है क्या आंसर आ सकता है या नहीं मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस में। सो यू नीड टू टेल वेदर द गिवन डेटा इज सफिशिएंट टू रीच द आंसर्स और नॉट। और ऐसे क्वेश्चन में ऑलवेज रीड दीज इंस्ट्रक्शंस वेरी केयरफुली, क्योंकि इन्हीं से आप ऑप्शन मार्क करेंगे ए बी सी डी ई कौन सा होगा। तो ऑप्शन ए मार्क करना है इफ द क्वेश्चन कैन बी आंसर्ड बाई यूजिंग स्टेटमेंट ए अलोन बट नॉट बाई यूजिंग स्टेटमेंट बी अलोन। मार्क बी इफ द क्वेश्चन कैन बी आंसर्ड यूजिंग बी अलोन बट नॉट ए अलोन। मार्क सी इफ क्वेश्चन कैन बी आंसर्ड यूजिंग आइदर ऑफ द स्टेटमेंट, एंड मार्क डी इफ द क्वेश्चन कैन बी आंसर्ड यूजिंग बोथ द स्टेटमेंट्स टुगेदर but not by either of the statements alone, and mark E if the question cannot be answered at all। तो ऐसे questions में हमेशा आप एक एक statement लेके चलिएगा, पहले सिर्फ statement A लेके चलिए, उसके बाद A को भूल जाइए, सिर्फ B लेके चलिए। अगर तभी भी answer नहीं आता then you need to combine, और अगर तभी भी answer नहीं आता then you need to say that the question cannot be answered। तो step by step आप चलेंगे तो questions easily solve होंगे, otherwise these are very confusing। अब क्वेश्चन क्या है वो देखते हैं। इन अ फुटबॉल मैच एट द हाफ टाइम महिंद्रा एंड महिंद्रा क्लब वॉज ट्रेलिंग बाई 3 goals, डिड इट विन द मैच। तो आपको क्वेश्चन बताने डिड इट विन द मैच, तो इसका आंसर क्या हो सकता है, यस दे विन वन द मैच, नो दे डिडंट वन। तो अगर आप क्लियरली ये आंसर बता पाए तभी हम कहेंगे डेटा इज सफिशियंट। एंड रिमेंबर इन डेटा सफिशियंसी यू नीड टू रीच अ यूनिक आंसर। अगर आप यूनिक आंसर पे नहीं पहुंच पा रहे देन यू कैन नॉट से कि आपका आंसर आ सकता है। सो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पहला स्टेटमेंट लेते हैं, इन द सेकेंड हाफ महिंद्रा एंड महिंद्रा स्कोर्ड 4 goals। तो पहले आपसे क्या कहा था कि हाफ टाइम तक वो 3 goal से ट्रेल कर रहे थे। सो या तो 0-3 हो सकता है या 1-4 हो सकता है, सो दैट इज द महिंद्रा एंड महिंद्रा का स्कोर, या फिर 2-5 हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, 3 goal का डिफरेंस होगा सिर्फ इतना हमें पता है। पहला स्टेटमेंट कहता है इन द सेकेंड हाफ महिंद्रा एंड महिंद्रा स्कोर्ड 4 goals, दूसरे हाफ में इन्होंने 4 goal कर दिए महिंद्रा वालों ने, लेकिन बाकी ने क्या किया ये हमें नहीं पता। तो फर्स्ट स्टेटमेंट अलोन इज नॉट सफिशियंट, क्योंकि सेकेंड वाले टीम जो थी उसने कोई गोल किया या नहीं किया दैट वी आर नॉट श्योर। तो फर्स्ट स्टेटमेंट अलोन इज नॉट सफिशियंट, सो ऑप्शन ए इज गॉन, ऑप्शन ए इज गॉन एंड ऑप्शन सी इज ऑल्सो गॉन, क्योंकि ऑप्शन सी कहता है कि किसी एक से भी आंसर आ सकता है। अब ऑप्शन बी क्या कहता है, स्टेटमेंट बी सॉरी, द ओपोनेंट स्कोर्ड 4 goals इन द मैच। अब ए को थोड़ी देर के लिए आप भूल जाओ, हम सिर्फ बी की बात कर रहे हैं। अब 0-3, 1-4, 2-5 एंड सो ऑन ये स्कोर लाइन थी, और ओपोनेंट ने उसने कहा कि पूरे मैच में 4 goal किए हैं, तो यानी ये तो हो ही नहीं सकता, इन्हीं दो में से कुछ होगा। लेकिन महिंद्रा एंड महिंद्रा ने कितने किए हैं ये नहीं पता, तो हम कैसे कहें कि कौन मैच जीता। So again, this option alone is not sufficient. That means B is also eliminated. अब बचा या तो D या E. तो अब दोनों को combined करके देखते हैं, यानी opponent ने पूरे मैच में 4 goal करें, महिंद्रा एंड महिंद्रा ने सेकेंड हाफ में 4 goal करें,
तो अगर ये वाली कंडीशन लें तो महिंद्रा और महिंद्रा के 4 गोल, ओपोनेंट के पूरे मैच के 4 गोल, तो स्कोर लाइन आफ्टर द मैच वुड बी 4-4। तो डिड इट विन द मैच, हमें नहीं पता क्योंकि मैच तो ड्रॉ हो गया। दूसरे वाली पॉसिबिलिटी में इसने सेकेंड हाफ में अगर 4 गोल कर दिए तो टोटल गोल्स हो जाएंगे 5, 1+4, और ओपोनेंट ने पूरे मैच में 4 ही गोल करे हैं तो ओपोनेंट के रह जाएंगे 4। तो इस केस में महिंद्रा एंड महिंद्रा हैज़ वन द मैच, बट वी आर नॉट रीचिंग टू अ यूनिक आंसर। पहली पॉसिबिलिटी कह रही है कि मैच ड्रॉ हो गया, दूसरी पॉसिबिलिटी कह रही है कि महिंद्रा एंड महिंद्रा वन द मैच। सो बिकॉज वी आर नॉट रीचिंग टू अ यूनिक आंसर, सो वी विल से दैट क्वेश्चन कैन नॉट बी आंसर्ड। सो द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन वुड बी ई ऑप्शन। सो केयरफुली अटेम्प्ट सच क्वेश्चन, ये बहुत ही कन्फ्यूजिंग होते हैं, यूजली दिखने में आसान लगते हैं बट देर इज अ ट्रिक इन्वॉल्व। लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन, गेम्स एंड टॉर्नामेंट्स। इट इज सच अ टॉपिक जिस पे काफ़ी लोगों के डाउट्स रहते हैं। अगेन जिस अभी मैं लेक्चर की बात कर रहा था न्यूमेरिकल लॉजिक, उसमें मैंने गेम्स एंड टॉर्नामेंट्स को भी डिस्कस किया हुआ है। सो इफ़ यू वॉन्ट टू अंडरस्टैंड इट्स दिस टॉपिक इन डिटेल, यू कैन गो बैक एंड वॉच दैट लेक्चर, इट इज़ अवेलेबल ऑन यूट्यूब। बेसिक से एक दो थंब रूल मैं आपको गेम्स एंड टूर्नामेंट्स के बता देता हूँ। पहला थंब रूल है, इफ देर आर एन टीम्स इन ए टूर्नामेंट और आपसे कहा गया कि ईच टीम प्ले विद एवरी अदर एग्जैक्टली वंस, तो टोटल मैचेस इस केस में आपके होंगे NC2। ये चीज ध्यान रखिएगा, इफ देर आर एन टीम्स इन अ टूर्नामेंट एंड ईच टीम प्लेज विद एवरी अदर टीम एग्जैक्टली वंस एंड टोटल मैचेस, दीज आर टोटल मैचेस इज NC2। सिमिलरली अगर वो कहे ईच टीम प्लेज विद एवरी अदर टीम ट्वाइस, तो टोटल मैचेस क्या हो जाएगा, 2 × NC2 डबल हो जाएगा। अगर वो थ्राइस बोले तो ट्रिपल हो जाएगा एंड सो ऑन। तो अगर ईच टीम प्लेज विद एवरी अदर टीम एक्स टाइम्स, तो टोटल मैचेस हो जाएंगे X × NC2। सो दैट इज वन थंब रूल दैट यू नीड टू रिमेंबर इन गेम्स एंड टूर्नामेंट। दूसरा होता है नॉकआउट टूर्नामेंट, यानी अगर आप एक मैच हार गए देन यू आर आउट ऑफ द टूर्नामेंट, दैट इज नॉकआउट। तो इस केस में इफ देर आर एन प्लेयर्स participating in a knockout tournament, then total matches will be N-1. तो अगर N players हैं तो number of matches would be N-1. तो ये दो thumb rule आप याद रखिए games and tournaments में। और detail में जाना है तो you can have a look at the lecture available on YouTube. Let's try to solve one question on games and tournaments. So the question is saying 139% have signed up for an elimination tournament. एलिमिनेशन मतलब नॉकआउट टूर्नामेंट, ऑल प्लेयर्स आर टू बी पेड अप फॉर द फर्स्ट राउंड, बट बिकॉज 139 इज एन ऑड नंबर, वन प्लेयर गेट्स अ बाय विच प्रमोट्स हिम टू द सेकेंड राउंड विदाउट एक्चुअली प्लेइंग इन द फर्स्ट राउंड। द पेयरिंग कंटिन्यूज ऑन द नेक्स्ट राउंड विद अ बाय टू अनदर प्लेयर लेफ्ट ओवर इफ द शेड्यूल इज प्लान्ड सो दैट अ मिनिमम नंबर ऑफ मैचेस इज रिक्वायर्ड टू डिटर्मिन द चैंपियन, द नंबर ऑफ मैचेस विच मस्ट बी प्लेड इज हाउ मच। तो 139 प्लेयर्स हमारे पास हैं। अब इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हो सकते हैं। एक सिंपल सा तरीका मैं बता सकता हूँ कि 139 प्लेयर्स हैं, एक मैच में एक प्लेयर बाहर हो जाता है, एक को बाई भी मिल जाती है क्योंकि ऑड नंबर ऑफ प्लेयर्स हैं, और फाइनली एक विनर बचेगा। तो अगर एक विनर बचेगा तो 138 पीपल हैज टू लूज, क्योंकि एक विनर है 139 में से, तो 138 हैज टू लूज, और एक मैच में एक ही लूजर हो सकता है, तो दैट मीन देयर विल बी 138 मैचेस। द करेक्ट आंसर इज 138, N-1 जो अभी हमने डिस्कस किया था, नंबर ऑफ प्लेयर्स आर 139, नंबर ऑफ मैचेस वुड बी 138। और ये कॉन्सेप्ट आपसे क्या कह रहा है वो देख लेते हैं। एक ऑड नंबर्स की बात करी गई आपसे, तो सबसे छोटा ऑड नंबर लेते हैं, लेट्स से देयर आर 3 प्लेयर्स ABC। अभी मैं समझा रहा हूँ कि आपको टूर्नामेंट की स्ट्रक्चर क्या है, अदरवाइज आंसर तो हमारा आ चुका है। ABC इफ देर आर 3 प्लेयर्स, एक को हम बाई दे देते हैं, यानी वो नेक्स्ट राउंड में पहुंच जाएगा बिना खेले। पहला मैच होगा बी और सी के बीच में, उसका और ए के बीच में दूसरा मैच हो जाएगा,
और उसके बाद हमारा रिजल्ट आ जाएगा विनर का. सो देर आर टू मैचेस इफ देर आर थ्री प्लेयर्स. नेक्स्ट ऑड नंबर इज फाइव. तो अगर पांच प्लेयर हैं ए बी सी डी ई, तो एक को बाय दे देते हैं, वो अगले राउंड में पहुंच जाएगा. बी और सी के बीच पहला मैच, डी और ई के बीच दूसरा मैच, इन दोनों के जो विनर्स होंगे उनके बीच तीसरा मैच, और इसका विनर और ए के बीच चौथा मैच. फाइनली विनर आ जाएगा हमारे पास टूर्नामेंट का आफ्टर फाइव फोर मैचेस. तो जब तीन प्लेयर थे तो दो मैच हुए, पांच प्लेयर थे तो चार मैच हुए. तो नंबर ऑफ मैचेस इज ऑलवेज वन लेस देन द नंबर ऑफ प्लेयर्स. सो दैट इज हाउ यू कैन कैलकुलेट कि अगर 139 प्लेयर्स हैं तो नंबर ऑफ मैचेस वुड बी 138. और ये थंब रूल आप याद रखिएगा. दिस क्वेश्चन इज सेइंग दैट अ टी टेस्टर वाज असाइंड टू रेट टीज फ्रॉम सिक्स डिफरेंट लोकेशंस. द नेम ऑफ द लोकेशंस आर गिवन. दीज टीज वर प्लेस्ड इन सिक्स कप्स नंबर्स 1 to 6, नॉट नेसेसरीली इन द सेम ऑर्डर. The tea taster was asked to rate these teas on the strength of their flavor on a scale of 1 to 10. He gave a unique integer rating to each tea. Some other information is also given. So there was a tea taster. There were six different locations. The cups were number 1 to 6. The rating was given from scale 1 in on a scale of 1 to 10. Or har ek ko ek unique integer rating di gayi hai. That means you cannot give a rating of like 2.5. It has to be an integer. So this is what the first paragraph is saying. Now, some additional information is also given. It says cup 6 contained tea from Himachal. Tea from Ooty got the highest rating, but it was not in cup 3. The rating of the tea in cup 3 was double the rating of 5. Only two cups got the ratings in even numbers. Cup 2 got the minimum rating, and this was an even number. Tea in cup 3 got a higher rating than in cup 1, and finally the rating of tea from Wayanad was more than the rating from Munnar and less than from Assam. So that is the information given in this question. So aise question mein aap kya karenge, sabse pehle jitne bhi variables hain unko likhiye. So we have number of cups from 1 to 6. 1 2 3 4 5 and 6. These are the number of cups we have. Then we have two things. One is the location. And next is the rating given. So this is what we have to arrange in this question as per the information given. Now let's read every statement one by one. First statement says cup 6 contain tea from Himachal. So cup 6 mein location aa jayegi Himachal. Second statement, tea from Ooty got the highest rating but it was not cup 3. So cup 3 mein we cannot have tea from Ooty, but jahan bhi location mein Ooty aayega that rating would be highest. Ye bhi hame pata hai, to isko maine alag se likh liya because we don't know Ooty kahan pe. Third statement says the rating of tea in cup 3 was double the rating in cup 5. Cup 3 was double of cup 5. If cup 5 ki rating hum maan le x, to cup 3 ki ho jayegi 2x. Fourth statement says only two cups got ratings in even numbers. Sirf do hi cup aise hain jo even numbers mein ho sakte hain. Usme se already C3 ho hi chuka hai kyunki 2x hai. To even number hi hoga. Next statement, tea in cup 3 got a higher rating than in cup 1. So cup 3 is greater than the rating of cup 1. And finally, the rating of the tea from W was more than M but less than A. So W is more than M but it is less than A. That is the order that we need to follow. So that is the information given to us. One statement we missed, that is the fifth one. Cup 2 got the minimum rating and the rating was an even number. So cup 2 was minimum and it was also an even number. And usne kaha tha do hi even number aa sakte hain, yani wo C2 aur C3 mein aa chuke hain do even number, to baki sare odd number honge, 4 odd honge, 2 even honge. So we have numbers from 1 to 10. These 10 numbers we are having, इन्हीं पे वो रेटिंग दे सकता है.
उसमें से दो इवन होंगे और चार ऑड होंगे, और मिनिमम जो रेटिंग होगी वो एक इवन नंबर है, यानी मिनिमम टू तो होगा ही होगा। दैट मीन्स वन तो आउट ऑफ द स्कोप हो गया, वन वी कैन नॉट इंक्लूड। और क्योंकि चार ऑड नंबर हमें रखने हैं, तो चार ऑड नंबर 3, 5, 7, 9 जो बाकी बचे वो हमें रखने पड़ेंगे, और उसके अलावा दो इवन नंबर हमें रखने पड़ेंगे। तो दीज आर द सिक्स रेटिंग्स दैट वी नीड टू इंक्लूड। अब सी फाइव अगर एक्स है तो सी थ्री वुड बी 2x, ही हमें पता है। और क्योंकि दोनों इवन नंबर आ चुके हैं सी टू और सी थ्री में, दैट मीन्स एक्स हैज टू बी एन ऑड नंबर। अब ऑड नंबर में क्या होगा, 3, 5, 7, 9 में से कुछ होगा। अगर एक्स थ्री है तो सी थ्री हैज टू बी 6, डबल हो जाएगा। और अगर एक्स फाइव है तो वो 10 हो जाएगा, डबल हो गया। बट 10 इज द हाईएस्ट पॉसिबल रेटिंग। अगर ये हाईएस्ट हो गया तो यहाँ पे ऊटी आना चाहिए, क्योंकि हाईएस्ट में ऊटी होता है, ये कंडीशन हमें दी गई है। बट यहाँ पे ऊटी आ नहीं सकता, दैट मीन्स दिस कैन नॉट बी 10। सो एक ही पॉसिबिलिटी बची है, सी फाइव हैज टू बी 3 एंड सी थ्री हैज टू बी 6। अब सी फाइव में 3 ऑलरेडी आ चुका है, 1 हम इंक्लूड कर नहीं सकते हैं, तो मिनिमम रेटिंग जो कि इवन नंबर है वो 2 ही बचा। दैट मीन्स सी टू इज नथिंग बट 2। अब हमें आगे कह गया सी थ्री एक इवन नंबर है जो कि 6 है, एंड इट इज ग्रेटर देन सी वन। दैट मीन्स सी वन एक ऑड नंबर होगा जो कि 6 से छोटा हो गया, यानी 3 और 5 ही हो सकता है सिर्फ। 3 ऑलरेडी आ चुका है सी फाइव में, तो यानी सी वन के लिए सिर्फ एक ही ऑप्शन बचा, दैट इज 5। अब हमें कहा गया ऊटी इज हाईएस्ट, दो रेटिंग बची हुई है, 1 इज 7 अदर इज 9। तो 9 हाईएस्ट है तो 9 ऊटी हो गई, यहाँ तो हिमाचल है तो हिमाचल की 7 होगी, तो ऊटी के लिए एक प्लेस बचा, दैट हैज टू बी ऊटी एंड दिस इज 9। तो ये हमारी गिवन रेटिंग्स हमने सारी निकाल ली हैं। लोकेशन के बारे में अभी हमें कुछ नहीं पता लगा है। एक स्टेटमेंट और था जो कि ये था, ए इज ग्रेटर देन डब्ल्यू एंड डब्ल्यू इज ग्रेटर देन एम इन रेटिंग्स। दैट मीन्स एम से ऊपर दो तो आएंगे ही आएंगे, ए और डब्ल्यू एटलीस्ट। रेटिंग्स में से 9 और 7 जा चुका है, बचा 2, 3, 5 एंड 6। 2, 3, 5 एंड 6 ये बचे हैं रेटिंग्स में, और एम से ऊपर एटलीस्ट दो आने चाहिए। तो एम जो है 5 और 6 में से तो कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि एम से ऊपर एटलीस्ट दो आएंगे। सो आइदर इट इज 2 और 3। तो या तो सी टू पे एम आएगा या सी फाइव पे एम आएगा। दीज आर द ओनली टू पॉसिबिलिटीज फॉर एम। अगर सी फाइव पे हम एम को रख दें तो एम हो जाएगा 3, तो डब्ल्यू हैज टू बी ग्रेटर देन एम, सो डब्ल्यू हैज टू बी 5, ए हैज टू बी 6। सो 5 पे आ जाएगा W और 6 पे आ जाएगा A, तो बचा जो D है दार्जिलिंग, दैट हैज टू बी ऑन 2। लेकिन वो तब है जब हमने M को 5 लिया, M 3 भी हो सकता है, दैट इज अनदर पॉसिबिलिटी। सो फर्स्ट लेट्स हैव अ लुक एट द क्वेश्चन दैट आर बीइंग आस्क्ड, देन वी विल कम बैक टू इट। हमें जो इन्फॉर्मेशन 100% पता है वो लोकेशन में सिर्फ हमें ऊटी और हिमाचल का पता है, और रेटिंग्स हमें सबकी पता है। उसके अलावा हमारे पास पॉसिबिलिटीज हैं, सी फाइव में एम भी आ सकता है, सी थ्री में एम भी आ सकता है। सो लेट्स हैव अ लुक एट द क्वेश्चंस। फर्स्ट क्वेश्चन सेज व्हाट वाज द सेकंड हाईएस्ट रेटिंग गिवन। हाईएस्ट रेटिंग वाज 9, सेकंड हाईएस्ट वाज 7, सो द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन वुड बी 7। सेकंड क्वेश्चन सेज व्हाट वाज द नंबर ऑफ द कप दैट कंटेन टी फ्रॉम ऊटी, सो दैट वॉज कप नंबर 4। सो दिस इज कप नंबर 4। टू क्वेश्चन हैव बीन आंसर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन, इफ द टी फ्रॉम मुन्नार डिड नॉट गेट द मिनिमम रेटिंग, मिनिमम रेटिंग वॉज 2, दैट मीन्स एम जो है वो 2 में नहीं आएगा, वट वॉज द रेटिंग ऑफ द टी फ्रॉम डब्ल्यू। यही केस हमने बनाया था अभी थोड़ी देर पहले। एम को आप या तो 2 दे सकते हैं या 3 दे सकते हैं, उसने कहा एम को आपने 2 रेटिंग नहीं थी, मिनिमम रेटिंग नहीं थी, तो एम को हमें 3 रेटिंग में रखना पड़ेगा यहाँ पे। तो दैट मीन्स दिस इज द पॉसिबल कॉम्बिनेशन जो हमने अभी बनाया था। तो डब्ल्यू की रेटिंग वुड बी 5 एंड लोकेशन वुड बी कप नंबर 1। सो
What was the rating of the this one? So the correct answer is 5. And last question, if cups contains T's from W and O as consecutive numbers, तो W और O वाले consecutive numbers है, यानी 1, 2, 3, 4 and so on, लगातार आएंगे. Which of the following statements may be true? 100% नहीं कहा गया आपसे, सिर्फ possibility पूछी गई, किसकी possibility true होने की बन जाती है. So let's go back to a table. तो अगर O और M consecutive होंगे, तो या तो M C 3 पे आएगा, या M C sorry O and W अगर consecutive होंगे, या तो W C 5 पे आएगा, या W C 3 पे आएगा. अगर मैं W को यहाँ पे रखूँ C5 पे, और तो उसकी रेटिंग हो जाएगी 3, एंड W हैज टू बी ग्रेटर देन M, तो M की रेटिंग हो जाएगी 2, एंड A हैज टू बी ग्रेटर देन W, तो A कैन बी आइदर हेयर और हेयर, C1 और C3. सो देर इज वन पॉसिबिलिटी दैट M इज एट दिस लोकेशन सेकेंड कप, एंड द रेटिंग ऑफ M इज 2, और W is at C5 and the rating is 3. Let's have a look at the options first. Cup 5 contains tea from Assam. Cup 1 contains tea from Darjeeling. So that is possible. अभी हमने देखा था. If M is here, then D can be here, A can be here, और उल्टा हो सकता है. So that means दिस इज पॉसिबल, क्योंकि हमें मे भी पूछा गया था, तो इट्स पॉसिबल दैट दार्जिलिंग वाला C1 में हो. सो दैट इज द आंसर टू दिस क्वेश्चन. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट सेट ऑफ क्वेश्चन. एन ओल्ड वुमेन हैड द फॉलोइंग एसेट्स, 70 lakhs इन बैंक डिपॉजिट, वन हाउस वर्थ ₹50 lakh, 3 फ्लैट्स ईच वर्थ ₹30 lakh, सर्टेन नंबर ऑफ गोल्ड कॉइन्स ईच वर्थ ₹1 lakh. She wanted to distribute her assets among her 3 children, Neeta, Sita and Geeta. The house, any of the flats or any of the coins were not to be split. That is, the house went entirely to one child, a flat went to one child, and similarly gold coin went to one child. So that is the information given to us. We have 70 lakhs in bank deposits. Then we have one house jiski value hai 50 lakhs and we also have 3 flats. Ek ka price hai 30, to tino ka ho jayega total 90. That means total uske paas hai worth 210 lakhs plus certain gold coins. Wo gold coins kitne hai wo nahi pata, but har ek ki value 1 lakh hai. So that is all she is having, 210 lakhs worth of other assets plus certain gold coins. Now let's go ahead. The first question says, among the three, Neeta received the least amount in bank deposits, while Geeta received the highest. The value of the assets was distributed equally among the children, as were the gold coins. Yani jo 210 lakhs ke other assets the, unko bhi equal divide kiya gaya, aur jo gold coins the, unko bhi equally divide kiya gaya. अगर 210 को हम तीन लोगों में इक्वल इक्वल डिवाइड करेंगे, यानी ईच विल गेट 70 लैक्स. तो हर एक के पास 70 लैक्स तो आ ही जाएंगे. अब जिसके पास हाउस आएगा उसके पास एक्स्ट्रा कितना आएगा, 20 लैक्स बैंक डिपॉजिट से, क्योंकि 70 बनाना हमें टोटल, हाउस की वैल्यू 50 लैक्स प्लस 20 लैक्स बैंक डिपॉजिट. तो एक इंसान ऐसा होगा जिसके पास हाउस प्लस 20 लैक्स आएंगे. तीनों फ्लैट एक इंसान के पास नहीं आ सकते, क्योंकि तीनों फ्लैट अगर एक को दे दिए तो 90 लाख तो वही हो जाएगा, हमें बनाना है सिर्फ 70. यानी दो फ्लैट एक के पास आएंगे और एक फ्लैट दूसरे के पास जाएगा. जिसके पास दो फ्लैट आएंगे यानी 60 लाख, उसके पास 10 लाख का डिपॉजिट आएगा. जिसके पास एक फ्लैट आएगा 30 लाख का, उसके पास 40 लाख का डिपॉजिट आएगा. दैट इज हाउ विल डिस्ट्रीब्यूट 210 लाख अमंग 3 पीपल. सो ईच विल गेट वर्थ 70 लाख. अब क्या कहा गया था यहाँ पे, नीता रिसीव्ड द लीस्ट अमाउंट इन बैंक डिपॉजिट, सबसे कम बैंक डिपॉजिट यहाँ पे 10 लाख, तो ये नीता होगी. गीता रिसीव्ड द हाईएस्ट, हाईएस्ट डिपॉजिट है 40 लाख, तो ये गीता होगी. और तीसरी जो बची वो ऑब्वियसली सीता होगी. सो दैट इज व्हाट वी हैव फाउंड. अब यहाँ पे दो क्वेश्चन है सेम इन्फॉर्मेशन पे. पहला, हाउ मच
Did Sita receive in bank deposits? सीता रिसीव्ड 20 लाख इन बैंक डिपॉजिट, दैट इज सी ऑप्शन. उसके बाद है हाउ मेनी फ्लैट्स डिड नीता रिसीव. नीता रिसीव 2 फ्लैट्स, सो द आंसर इज दिस. दीज ऑप्शंस आर मिसिंग, बट एनी वे वी हैव गॉट द आंसर विच इज नीता रिसीव 2 फ्लैट्स. लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. सो दिस इज द कंटिन्यूएशन ऑफ द प्रीवियस सेट. द value of the assets distributed among Neeta, Sita and Geeta was in the ratio 1 is to 2 is to 3, while the gold coins were distributed among them in the ratio 2 is to 3 is to 4. पहले क्वेश्चन में उसने कहा था कि जो बाकी एसेट्स थे वो भी इक्वली डिवाइड हुए और जो गोल्ड कॉइन्स थे वो भी इक्वली डिवाइड हुए. यानी 210 को भी इक्वली डिवाइड किया तीन लोगों में और गोल्ड कॉइन्स को भी इक्वली डिवाइड किया तीन लोगों में. यहाँ पे उसने बोल दिया कि जो अदर एसेट्स, द वैल्यू ऑफ द एसेट्स डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग नीता एंड सीता एंड गीता डिस्ट्रीब्यूटेड इन द रेशो 1:2:3. तो वैल्यू ऑफ द एसेट्स, एसेट्स में हम दोनों को इंक्लूड करके उसने बोला है, क्योंकि उसने अलग से नहीं कहा. पहले क्वेश्चन में उसने स्पेसिफिकली बोला था कि एज वेल एज द गोल्ड कॉइन्स. अगर आप ध्यान दें, एज वर द गोल्ड कॉइन यानी बाकी अलग, गोल्ड कॉइन अलग. यहाँ पे उसने सिर्फ एसेट का है, सो वील इंक्लूड गोल्ड कॉइन्स इन दिस 1:2:3. While the gold coins were distributed in 2:3:4. So that is what is given in the question. One child got all the 3 flats and she did not get the house. One child other than the Geeta got 30 lakhs in bank deposits. How many gold coins were there? Aur uske baad ek aur question hai, how much did Geeta get in bank deposits? Do question hai same information pe. तो अगर आप इन नंबर्स को ध्यान से देखें तो जो सीता का रेशो है टोटल एसेट्स में, दैट इज 2 out of total is 3 plus 2 plus 1 6, 2 out of 6 यानी 1/3 टोटल एसेट्स में. और जो सीता का रेशो है गोल्ड में, दैट इज ऑल्सो 3 out of 9, दैट इज अगेन 1/3. तो यानी गोल्ड में भी उसको 1/3 मिला है सीता को, और ओवरऑल भी उसको 1/3 मिला है. तो जो 210 लाख का हमारा फ्लैट और हाउस और बैंक डिपॉजिट थे, उसमें भी सीता को 1/3 मिला होगा. दैट मीन सीता वुड हैव गॉट 70 लाख अगेन. सो दैट इज द ट्रिक हियर इन दिस क्वेश्चन. सीता वुड हैव गॉट 1/3 इन 210 लाख, दैट इज 70 लाख. अब 70 लाख में उसको हम क्या क्या दे सकते हैं? उसने कहा एक को तीनों फ्लैट मिल गए बट डिड नॉट गेट द हाउस. तो जिसको 3 फ्लैट मिले उसका 90 लैक्स ऑलरेडी हो गया है, तो वो सीता नहीं हो सकती. डिपॉजिट पूरा ही 70 लाख का था, और वन चाइल्ड अदर देन गीता गॉट 30 लाख इन बैंक डिपॉजिट. एक को 30 लाख का बैंक डिपॉजिट मिला है, सो दैट मीन सीता के 70 लाख बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? फ्लैट हम सीता को दे नहीं सकते क्योंकि फ्लैट तीनों जा चुके हैं. तो सीता वुड गेट 1 हाउस प्लस 20 लैक्स इन बैंक डिपॉजिट, सो दैट मीन्स शील गेट 70, दैट इज सीता. एक के पास 30 लैक का डिपॉजिट आ चुका है, एक के पास 20 लैक का आ चुका है, तो डिपॉजिट जो बचा 20 लाख का वो इधर चला जाएगा. अब उसने कहा है कि वन चाइल्ड अदर देन गीता गॉट 30 लैक्स, तो ये जो 30 लैक्स मिला वो गीता नहीं हो सकती. सीता ऑलरेडी यहाँ हो चुकी है, दैट मीन्स दिस इज नीता एंड दिस इज गीता. तो एक क्वेश्चन तो ये, हाउ मच डिड गीता गेट इन बैंक डिपॉजिट. सो गीता गॉट 20 लैक्स इन बैंक डिपॉजिट, सो द आंसर टू दिस क्वेश्चन वुड बी 20 लैक्स. एक क्वेश्चन था हाउ मेनी गोल्ड कॉइन्स वर देयर विद द ओल्ड वुमन. अब गोल्ड कॉइन्स का हमें रेशो दिया गया है, दैट इज नीता इज टू सीता इज टू गीता. मान लेते हैं नीता सीता और गीता के पास 2x, 3x और 4x गोल्ड कॉइन्स आए, 2x, 3x, 4x. सो टोटल एसेट्स कितने हो जाएंगे उनके पास? नीता के पास 30 लाख तो 210 में से आ गया था, 2x हमने गोल्ड कॉइन्स दे दिए, तो दैट इज द टोटल एसेट विद नीता. सीता के पास यहां से कितना आया था? 70 लैक्स 210 में से,
प्लस 3x गोल्ड कॉइन्स उसको यहाँ से मिल गए, ये उसके पास टोटल एसेट्स आएगा और टोटल एसेट्स का रेशियो है 1:2:3, यानी नीता और सीता का होगा 1:2, सो दैट इज 1/2. नाउ वी कैन इजीली कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ एक्स आउट ऑफ दिस इक्वेशन. अगर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दे सो दैट विल बी 60L प्लस 4x इक्वल्स टू 70L प्लस 3x, तो एक्स वुड कम आउट टू बी 10 लैक्स. तो एक्स की वैल्यू आ गई 10 लाख. हमें बताना है टोटल गोल्ड कॉइन्स कितने थे, दैट इज 4 प्लस 3 प्लस 2 9x, तो 9 × 10 विच इज 90. सो द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन वुड बी 90. सो दिस वॉज स्लाइटली ट्रिकी क्वेश्चन, स्पेशली द लास्ट टू क्वेश्चन ऑफ दिस पर्टिकुलर सेट. नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट सेट ऑफ क्वेश्चन. सो दिस क्वेश्चन इज सेइंग दैट अ हाई सिक्योरिटी रिसर्च लैब रिक्वायर्स द रिसर्चर्स टू सेट अ पास की सीक्वेंस बेस्ड ऑन द स्कैन ऑफ द 5 फिंगर्स ऑफ देयर लेफ्ट हैंड. When an employee first joins the lab, her fingers are scanned in an order of her choice, and then when she wants to re-enter the facility, she has to scan the 5 fingers in the same sequence. तो 5 सीक्वेंस का उसका कोड है, उसको उसी सीक्वेंस में बार बार एंटर करना पड़ेगा इन ऑर्डर टू गेट इन टू द लैब. द लैब अथॉरिटीज आर कंसिडरिंग सम रिलैक्सेशन. अब वो चाह रहे हैं कुछ रिलैक्सेशन दे दिया जाए. सिंस इट इज ऑब्जर्व दैट सम एम्प्लॉयज ऑफन गेट लॉकड आउट बिकॉज दे फॉरगेट द सीक्वेंस. तो कुछ एम्प्लॉयज ऐसे होते हैं जो भूल जाते हैं, सो इट्स बेटर टू गिव सम रिलैक्सेशन, दैट इज गिवन इन द स्टोरी. अब आगे का कहा क्या गया है, द लैब हैज डिसाइडेड टू अलाउ अ वेरिएशन इन द सीक्वेंस ऑफ स्कैन्स ऑफ द 5 फिंगर्स सो दैट एटमोस्ट 2 स्कैन्स आउट ऑफ 5 आर आउट ऑफ प्लेस. फॉर एग्जाम्पल, इफ द ओरिजिनल सीक्वेंस इज थंब इंडेक्स फिंगर मिडिल फिंगर रिंग फिंगर एंड लिटिल फिंगर एंड देन, सो ओरिजिनल सीक्वेंस अगर है TIMRL, TIMRL दैट वॉज द ओरिजिनल सीक्वेंस, तो वो कह रहा है कि TLMRI दैट इज ऑल्सो अलाउड, क्योंकि उसने कहा कि एटमोस्ट 2 स्कैन आउट ऑफ प्लेस हो सकते हैं. तो उसने कह दिया TLMRI, तो आई और एल दो अगर आउट ऑफ प्लेस भी हो गए और बाकी तीनों अपनी पोजीशन पे हैं, देन ऑल्सो इट विल एक्सेप्ट, बट 2 से ज्यादा वो एक्सेप्ट नहीं करेगा, एटमोस्ट 2 ही आउट ऑफ प्लेस हो सकते हैं, ये उसने कंडीशन दी है. देन हाउ मेनी डिफरेंट सीक्वेंसेस ऑफ स्कैन्स आर अलाउड फॉर एनी गिवन पर्सन ओरिजिनल स्कैन, तो किसी के ओरिजिनल स्कैन के लिए कितनी सीक्वेंस बन सकती है जो कि अलाउड हो जाए. तो यही अगर मैं वैल्यू ले लू TIMRL, एटमोस्ट 2 स्कैन्स, मतलब या तो हमें कहा गया है कि या तो करेक्ट ही हो जाए, कितने अलाउ करेगा वो, या तो बिल्कुल करेक्ट हो जाए, यानी एज इट इज TIMRL ही हो जाए, एक तरीका तो ये है. सो दिस इज वन वे. सिंगल एंट्री गलत हो नहीं सकती, क्योंकि अगर एक आउट ऑफ प्लेस हुआ तो उसकी वजह से दूसरा आउट ऑफ प्लेस हो ही जाएगा, तो आइदर इट इज टोटली करेक्ट और देर विल बी 2 लेटर्स आउट ऑफ प्लेस. तो अगर 5 में से 2 आउट ऑफ प्लेस करने तो टोटल वेज कितने हो सकते हैं, एनी 2 आउट ऑफ 5, 5C2 दैट इज 5 × 4/2 विच इज 10, तो 10 वेज यहां पे आ गए. सो 1 वे + 10 टोटल वेज दैट वी हैव आर 11. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. This question says that the lab has decided to allow variations of the original sequence so that the input of the scanned sequence of the 5 fingers is allowed to vary from the original sequence by 1 place for any of the fingers. Thus, for example, if TIMRL is the original sequence, then ITRML is also allowed. The original place se ek place vary kar sakti hai. Ye usme kaha gaya hai. तो अगर TIMRL है ओरिजिनली तो ITRML भी अलाउ हो जाएगा. दैट मीन्स टी कैन गो टू नेक्स्ट प्लेस, आई कैन गो टू नेक्स्ट प्लेस और प्रीवियस प्लेस, एक प्लेस इधर उधर हो सकता है, एक से ज्यादा नहीं हो सकता, दैट इज द कंडीशन. सो हाउ मेनी डिफरेंट सीक्वेंस आर अलाउड, तो एक तो ओरिजिनली हो सकती है कि कुछ भी आउट ऑफ प्लेस ना हो, दिस इज वन पॉसिबल सीक्वेंस दैट इज अलाउड.
अब जो भी होगा वो पेयर में होगा, क्योंकि अगर एक को शिफ्ट करेंगे तो दूसरे अपने आप शिफ्ट करना पड़ेगा। तो पेयर वाइज हम लेके चलेंगे, सबसे पहले इस वाले पेयर को ले लेते हैं, मान लेते हैं टी और आई एक एक प्लेस इधर उधर हो गए आपस में। सो आई यहाँ पे आ गया, टी यहाँ पे आ गया, वन पॉसिबल कॉम्बिनेशन विद दिस इज आई टी एम आर एल, या फिर आई टी आर और एम भी शिफ्ट हो जाए इनके साथ, आर एम एल, या फिर आई टी एम और बाद वाले दोनों शिफ्ट हो जाए एल आर। तो आई टी के साथ ये तीन कॉम्बिनेशन हमारे बन सकते हैं जो कि अलाउड होंगे, क्योंकि सब एक एक प्लेस शिफ्ट हुए हैं। अब दूसरे पेयर पे आते हैं, लेट से आई एम एक आपस में इंटरचेंज हो गए, सो टी तो स्टार्टिंग में एज इट इज रहेगा, आई और एम को इंटरचेंज कर देते हैं, एम आई हो जाएगा, आर एल एज इट इज रखते हैं, या फिर टी एम आई और आर एल में से एल आर हो जाए तभी भी पॉसिबल है। अब चलते हैं तीसरे पेयर पे, विच इज एम आर, सो दीज आर द टू पॉसिबल कॉम्बिनेशन। सो टी आई एज इट इज रखें, एम आर को एक्सचेंज कर दें, आर एम एल एज इट इज रह जाएगा, और फाइनली हमारे पास एक ही पेयर बचा आर एल वाला। सो टी आई एम आर एल को एक्सचेंज कर दीजिए, एल आर बन जाएगा। सो दीज आर द ओनली पॉसिबल कॉम्बिनेशन, सबको हमने सीक्वेंस वाइज करके देख लिया। सो दीज आर 1 2 3 4 5 6 7 8 पॉसिबल सीक्वेंसेज आर देयर, सो द करेक्ट आंसर इज सी ऑप्शन। एंड लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन नाउ। नाउ अगेन द कंटिन्यूएशन ऑफ द सेम इन्फॉर्मेशन, द लैब हैज नाउ डिसाइडेड टू रिक्वायर 6 कैंस इन द पास की सीक्वेंस वेयर एग्जैक्टली वन फिंगर इज स्कैन ट्वाइस एंड द अदर फिंगर्स आर स्कैन एग्जैक्टली वंस, विच कैन बी डन इन एनी ऑर्डर, फॉर एग्जाम्पल टी आई एम टी आर एल। सपोज अ लैब अलाउज अ वेरिएशन ऑफ द ओरिजिनल सीक्वेंस सो दैट द इनपुट इन द फॉर्म ऑफ स्कैंड सीक्वेंस ऑफ 6 फिंगर्स इज अलाउड टू वेरी फ्रॉम द ओरिजिनल सीक्वेंस बाई वन प्लेस। तो वेरी कर सकते हैं एक प्लेस जैसे पहले क्वेश्चन में था, एज लॉन्ग एज द फिंगर ओरिजिनली स्कैन ट्वाइस इज स्कैन ट्वाइस एंड अदर फिंगर्स आर स्कैन वन। तो इस बार उन्होंने थोड़ा सा चेंज किया है कि टोटल 6 हो गए हैं, एक फिंगर को हमें 2 बार स्कैन करना पड़ेगा और बाकियों को एक एक बार स्कैन करना पड़ेगा। इसमें एक वेरिएशन पॉसिबल है कि अपने प्लेस से एक प्लेस इधर उधर हो सकते हैं, लेकिन कंडीशन ये है कि जो 2 बार स्कैन हुई थी वो 2 ही बार स्कैन होगी, और जो एक एक बार स्कैन हुई थी वो एक एक बार ही स्कैन होगी। दैट इज द कंडीशन गिवन टू अस। अगेन क्वेश्चन इज सेम, हाउ मेनी डिफरेंट सीक्वेंसेज ऑफ स्कैन आर अलाउड। ओरिजिनल स्कैन सीक्वेंस भी उसने दे दिए, एल आर एल टी आई एम, तो एक तो यही हो गई हमारी जो ओरिजिनल है। फिर से हम वही काम करेंगे जो पिछले क्वेश्चन में किया था, पेयर वाइज चलते हैं, सबसे पहले एल आर वाला पेयर लेते हैं, क्योंकि अगर एक प्लेस हमें शिफ्ट करना है तो पेयर में ही शिफ्ट हो सकता है, अकेला कोई शिफ्ट नहीं होगा। सो एल आर के साथ कितने कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, एल आर को एक्सचेंज कर देते हैं, आर एल एल टी आई एम, एक तो यही हो जाएगा, दूसरा क्या होगा, आर एल टी एल आई एम, तीसरा हो जाएगा आर एल टी एल एम आई, सीक्वेंस में चल रहा हूं मैं बिल्कुल, अगर आप ध्यान दें तो। नेक्स्ट होगा आर एल एल आई टी एम, और उसके बाद आ सकता है आर एल एल टी एम आई। सो दैट इज, दीज आर द पॉसिबल कॉम्बिनेशन विथ आर एल इन द बिगिनिंग, 1 2 3 4 5। अब सेकेंड पेयर पे आते हैं, दैट इज दिस वन, आर और एल को अगर एक्सचेंज कर दें तो बाकी सब, एल तो एज इट इज रह गया, ये तो किसी के साथ एक्सचेंज हो नहीं सकता, आर एल का हो जाएगा एल आर, सो दैट इज एल एल आर। एक तो टी आई एम एज इट इज रह जाए, दूसरे में एल एल आर, टी और आई आपस में इंटरचेंज हो जाए, दैट इज आई टी एम, और एक हो सकता है एल एल आर, टी एज इट इज रह जाए और एम और आई इंटरचेंज हो जाए। सो दीज आर द 3 वेज ऑफ सेकेंड पेयर।
उसके बाद थर्ड पेयर ले लेते हैं एल टी वाला. सो एल आर, एल टी को एक्सचेंज कर देते हैं टी एल, आई एम एज इट इज रहने देते हैं, या फिर एल आर टी एल एम आई भी कर सकते हैं. एल आर को हम नहीं करेंगे क्योंकि पहले ही हम ऑलरेडी आर एल वाली सीक्वेंस में वो कर चुके हैं. हम सिर्फ आगे की डायरेक्शन में चेंज कर रहे हैं. सो अब नेक्स्ट पेयर पे चलते हैं टी आई वाले पे. एल आर एल टी आई को एक्सचेंज कर देते हैं आई टी एम, इससे सिर्फ एक ही बनेगा. और फाइनली आई एम को एक्सचेंज कर देते हैं तो एल आर एल टी एम आई. सो टोटल वी हैव 1 + 5 = 6 + 3 = 9 and 4 = 13. सो द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन इज 13. द क्वेश्चन इज सेइंग दैट देर आर 8 फ्रेंड्स ए बी जी जे के एम पी एंड टी आर गोइंग टू डेली फ्रॉम कोलकाता बाई फ्लाइट ऑपरेटेड बाई चीप एयर. इन द फ्लाइट सिटिंग इज अरेंज इन 30 रोज नंबर 1 to 30 ईच कंसिस्टिंग ऑफ 6 सीट्स मार्क्ड बाई लेटर ए टू एफ फ्रॉम लेफ्ट टू राइट रिस्पेक्टिवली. सीट्स ए टू सी आर ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द आइल. द पैसेज रनिंग फ्रॉम द फ्रंट ऑफ द एयरक्राफ्ट टू द बैक एंड सीट डी टू एफ आर टू द राइट ऑफ द आइल. सीट्स ए टू एफ आर बाई विंडोज, ए एंड एफ आर बाई द विंडोज एंड रेफर टू द विंडो सीट. सी एंड डी आर बाय द आइल एंड रेफर टू एज आइल सीट्स, वाइल बी एंड ई आर रेफर टू एज मिडल सीट्स. सीट्स आर मार्क्ड बाई कंसेक्यूटिव लेटर्स आर कॉल्ड कंसेक्यूटिव सीट्स और सीट्स नेक्स्ट टू ईच अदर. सीट नंबर इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ रो नंबर फॉलोड बाई द लेटर इंडिकेटिंग द पोजिशन इन द रो. फॉर एग्जाम्पल 1A इज द लेफ्ट विंडो सीट इन द फर्स्ट रो, वाइल 12E इज द राइट मिडल सीट इन द रो. सो दैट इज द अरेंजमेंट ऑफ अ एयरक्राफ्ट. जो लोग एयर ट्रैवल करते होंगे उन्हें इजीली समझ आ गया होगा. चीप एयर चार्जेस रुपीज 1000 एक्स्ट्रा फॉर एनी सीट्स इन रो 1, 12 एंड 13. फॉर रोज 2 to 10 इट चार्जेस रुपीज 300 एक्स्ट्रा फॉर विंडो सीट्स एंड 500 एक्स्ट्रा फॉर आइल सीट्स. फॉर रो 11 एंड 14 to 20 इट चार्जेस 200 एक्स्ट्रा फॉर विंडो सीट्स एंड 400 एक्स्ट्रा फॉर आइल सीट्स. ऑल अदर सीट्स आर अवेलेबल एट नो एक्स्ट्रा चार्ज. सो द अरेंजमेंट गोज समथिंग लाइक दिस. लेट्स से दिस इज द एंट्री. ऑन द लेफ्ट साइड वी हैव ए बी सी एंड ऑन द राइट साइड वी हैव डी ई एफ. ए एंड एफ आर विंडो सीट्स. दिस इज द वे. सी एंड डी आर आइल सीट्स एंड बी एंड ई आर मिडल सीट्स. एंड देर आर 30 रोज. सो दिस इज रो 30, दिस इज 29 एंड सो ऑन. दिस इज रो 1, 2 एंड सो ऑन. सो लेफ्ट साइड में ए बी सी है, राइट साइड में डी ई एफ है. दैट इज द एयरक्राफ्ट. नाउ उसके बाद उसने क्या कहा है. रो नंबर 1, 12 एंड 13 इट विल टेक 1000 एक्स्ट्रा. रो नंबर 2 to 10 इट विल चार्ज 300 फॉर वन टाइप ऑफ सीट दैट इज विंडो सीट्स एंड 500 फॉर आइल सीट्स. एंड रो नंबर 11 and 14 to 20 इट विल चार्ज 200 फॉर दिस एंड 400 हियर. दैट मीन्स 1, 2 to 10 देन 11, 12, 13, 14 to 20. 1 से लेकर 20 तक कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा चार्ज है, 21 to 30 तक कोई चार्ज नहीं है. एंड सिमिलरली इनमें भी मिडिल सीट्स के लिए कोई चार्ज नहीं है, ओनली विंडो एंड आइल सीट्स के लिए उसने दिया गया है. एक्सेप्ट 1, 12 एंड 13. नाउ लेट्स गो बैक टू द क्वेश्चन अगेन. द 8 फ्रेंड्स आर सीटेड इन 6 different rows. सो 8 फ्रेंड्स हैं, 6 रो में बैठे हुए हैं. दैट मीन्स कोई 2 रो में 2 लोग हो सकते हैं. सो दे ऑक्यूपाइड 3 विंडो सीट्स, 4 aisle seats and 1 middle seat.
Seven of them had to pay extra amount, totaling to ₹4,600 for their choice of seat. तो सात लोग मिला के ₹4,600 दे रहे हैं. वन ऑफ देम डिड नॉट पे एनी एडिशनल अमाउंट, यानी वो मिडिल रो में बैठा होगा या 21 से 30 में कहीं बैठा होगा. तो सात लोग मिला के अगर 4,600 देंगे तो व्हाट कुड बी द कॉम्बिनेशन बाय दीज चार्जेस. तो 1,000 के यहाँ पर हमारे पास तीन लोग हो सकते हैं, तो 3,000 हो जाएगा. 500 के दो हो सकते हैं, सो दैट विल बी 5 पीपल एंड 4,000 रुपीज. और एक हमारे पास हो सकता है 400 और एक हो सकता है 200. सो 3 + 2 = 5 + 6 + 1 = 7. तो सात लोग हो गए और 3,000 + 1,000 = 4,600. सो दैट कुड बी द अरेंजमेंट जिसमें सात लोग हो जाएंगे और 4,600 हो जाएगा. यानी तीन लोग जो हैं 1,000 वाली रोज में बैठेंगे, यानी 1, 12 और 13 में. दो लोग 500 वाले में बैठेंगे, यानी आइल सीट लेंगे 2 to 10 में. एक आदमी आइल सीट लेगा 400 में, यानी 11 में या 14 to 20 में. और एक विंडो सीट लेगा सेम 11, 14 to 20 में. सो दैट शुड बी आर कॉम्बिनेशन. लेट्स गो बैक टू द इंफॉर्मेशन. जे ए एंड बी वर सिटिंग इन द सीट्स मार्क्ड बाय द सेम लेटर, यानी ए में बैठेंगे या बी में सी में, इस तरह से सेम लेटर होगा. इन कंसेक्यूटिव रोज, दैट मीन 1, 2, 3, 4, 5, 6, इस टाइप से, इन इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रो नंबर्स, बट ऑल ऑफ देम पेड डिफरेंट अमाउंट्स. सब ने अलग अलग अमाउंट दिया है फॉर देयर चॉइस ऑफ सीट्स, एंड वन ऑफ दिस मे बी जीरो. सो अगर डिफरेंट अमाउंट दिया और लगातार बैठे हुए हैं, दैट मीन्स देर इज अ पॉसिबिलिटी कि वो 10, 11, 12 में बैठे हो. बिकॉज 10 इज डिफरेंट, 11 इज डिफरेंट, 12 इज डिफरेंट. 10 में उनको 300, 500 देना पड़ेगा, 11 में यहाँ पे आ जाएंगे और 12 में उनको 1,000 देना पड़ेगा. और ऑर्डर क्या रहेगा, जे ए एंड बी. अब चार लोग आइल सीट पे बैठे हुए हैं, तीन लोग विंडो सीट पे बैठे हुए हैं. तो अगर इनको हम आइल सीट पे बिठाएं, जे ए और बी को, सो इट विल लुक समथिंग लाइक दिस. सो 12 इज 1,000, तो 1,000 का एक यहाँ पे आ गया. दिस 11, दिस विल बी 500, तो 500 का एक यहाँ पे आ गया. 500 के दो हैं, 1,000 के तीन हैं. एंड दिस 10, दैट वुड बी अगेन 500. सॉरी, 11th वुड बी 400. सो एक 400 का आ गया है, सो दिस इज डन. 500 का एक आया, 1,000 का एक आया. सो दैट कुड बी वन पॉसिबिलिटी. उसके अलावा वो थ्री कंजेकेटिव कहीं हो नहीं पाएंगे, 10, 11, 12 में ही हो सकते हैं. देर मे बी ऑन विंडो सीट्स. अगर ये पॉसिबिलिटी नहीं बनती है, देन वी विल ट्राई दैट पॉसिबिलिटी ऑल्सो. उसके बाद कहा गया, गागी वॉज सिटिंग नेक्स्ट टू के, एम वॉज सिटिंग नेक्स्ट टू जे. जे का हमें पता है कहाँ है ऑलरेडी, एम इज सिटिंग नेक्स्ट टू जे. सो अगर एम को इधर बिठा सकते हैं, इधर बिठा सकते हैं. इफ एम इज हेयर, तो 500 के दोनों कंप्लीट हो जाएंगे. अगर एम को मिडिल रो में बिठा देंगे तो उसका अमाउंट जीरो हो जाएगा. लेट्स चेक कि वो मिडिल रो में होगा या नहीं होगा, वो दूसरी पॉसिबिलिटी में करेंगे. अभी लेट्स स्टार्ट विद दिस वन. सो दिस इज द सिनेरियो. वापस चलते हैं क्वेश्चन पे. जी वॉज सिटिंग नेक्स्ट टू के. अब जी और के कहाँ हो सकते हैं ये भी नहीं पता, इसको थोड़ा होल्ड पे रखते हैं. आगे देखते हैं, पी एंड टी वर सिटिंग इन सीट्स मार्क्ड बाय द सेम लेटर अगेन जो पहले में था. इन कंसेक्यूटिव रोज, इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रो नंबर्स, बट दे पेड डिफरेंट अमाउंट्स फॉर देयर चॉइस ऑफ सीट्स. अगेन यहाँ पे तीन लोग थे, यहाँ पे दो लोग फिर से आ गए, एंड वन ऑफ दीज अमाउंट्स मे बी जीरो. अब दो लोग कहाँ कहाँ हो सकते हैं, 20, 21 पे हो सकते हैं. एक जीरो हो जाएगा, 20 पे जो होगा उसका डिफरेंट अमाउंट हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास आइल की चारों सीटें हो चुकी हैं. अब सिर्फ हम विंडो सीट पे बिठा सकते हैं और मिडिल सीट पे बिठा सकते हैं. सो
अगर मैं इसको 20 और 21 पे ले लूं और दोनों को मिडिल सॉरी विंडो सीट पे बिठाऊं, पी एंड टी इन द सेम ऑर्डर, इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रोज, सो 21 वुड बी 0 एंड 20 पे विंडो सीट का चार्ज होगा 200। सो हमारा जीरो वाला जो एक आदमी था जिसने कोई चार्ज नहीं दिया वो चला गया, और 200 वाला भी चला गया हमारा। सो दैट मीन्स एम हैज़ टू बी हेयर ओनली, एम को मिडिल सीट पे नहीं बिठा सकते, नहीं तो उसका भी जीरो हो जाएगा। सो लेट्स गो बैक टू द इंफॉर्मेशन नाउ। अब उसने कहा जी एंड के आर सिटिंग नेक्स्ट टू ईच अदर, तो जी और के को आपको कहाँ बिठाना है, उसके लिए हमें देखना है कि देर आर थ्री विंडो सीट्स, फोर आइल सीट्स एंड वन मिडिल सीट ऑल्सो। तीन विंडो सीट हो चुकी हैं ऑलरेडी शायद, या दो हो चुकी हैं, चार आइल सीट तो खत्म हो चुकी हैं, मिडिल सीट बची हुई है एक, एंड देर आर वन विंडो सीट वन मिडिल सीट। तो इनको हमें एक विंडो सीट पे बिठाना है, एक मिडिल सीट पे बिठाना है, एक हमें 1000 वाले में बिठाना है। आई थिंक 500 के दोनों हो चुके हैं, दोनों को 1000 वाले विंडो और मिडिल सीट पे बिठाना है। तो 1000 वाली रो है 1, 12 एंड 13। 12 में हम बिठा नहीं सकते, 1 में बिठा सकते हैं या 13 में बिठा सकते हैं। सो लेट से दिस इज जी, दिस इज के मिडिल सीट पे, या फिर जी और के को हम इंटरचेंज भी कर सकते हैं। सेम हम इसको रो 1 में भी रख सकते थे। सो देर आर मल्टीपल केसेस, बट ये दोनों साथ में रहेंगे और 1000 वाली किसी रो में रहेंगे, यानी 1, 12 और 13 में। 12 में हो नहीं सकते, तो 1 और 13 में ही हो सकते हैं। सो दैट सीम्स टू बी अ राइट अरेंजमेंट। तो नाउ लेट्स लुक एट द क्वेश्चंस। इन विच रो वॉज मनिक सिटिंग, मनिक वॉज एम इज सिटिंग इन रो 10। सो दिस इज द आंसर। हाउ मच एक्स्ट्रा डिड जयंत पे फॉर हिज चॉइस ऑफ सीट, सो जे इज हियर, ही पेड 500 रुपीज, आइल सीट है 500 रुपीज। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ मच एक्स्ट्रा डिड गार्गी पे, गार्गी इज आइदर हियर और हियर, कुछ भी हो वो 1000 ही पे करेगी। सो द आंसर इज 1000। हु अमंग द फॉलोइंग डिड नॉट पे एनी एक्स्ट्रा अमाउंट फॉर हिज चॉइस ऑफ सीट, तो लास्ट वाला जो बैठा था जिसने कोई अमाउंट नहीं था, दैट इज टी। सो दिस इज द आंसर। सो द क्वेश्चन वॉज इंफॉर्मेशन इंटेंसिव, बहुत सारी इंफॉर्मेशन थी, तो उसको पहले आपको डिकोड करना था, एंड देर माइट बी अदर पॉसिबिलिटीज ऑल्सो, वो भी बना के देखिएगा, क्योंकि कुछ चीज़ें इंटरचेंज हो सकती हैं, कुछ रोज भी इंटरचेंज हो सकती हैं। सो दैट इज अप टू यू, इसमें बाकी पॉसिबिलिटीज बनती हैं, तो वो भी बना के देखिएगा। सो दिस इज द डेटा दैट वी हैव, टेक सम टाइम टू रीड आउट एंड ट्राई टू ग्रैस्प व्हाट इज गिवन इन द क्वेश्चन, देन वी विल स्टार्ट। द क्वेश्चन सेज एट अ मैनेजमेंट स्कूल द ओल्डेस्ट 10 डॉम्स नंबर 1 to 10 नीड टू बी रिपेयर्ड अर्जेंटली, द फॉलोइंग डायग्राम रिप्रेजेंट द एस्टिमेटेड रिपेयर कॉस्ट इन करोड़ फॉर द 10 डॉम्स, फॉर एनी डॉम द एस्टिमेटेड रिपेयर कॉस्ट इन रुपीज करोड़ इज एन इंटीजर, सो एवरी कॉस्ट इज एन इंटीजर, देर आर 10 डॉम्स, रिपेयर्स विद एस्टिमेटेड कॉस्ट रुपीज 1 or 2 crores आर कंसिडर्ड लाइट रिपेयर्स, रिपेयर्स विद एस्टिमेटेड कॉस्ट रुपीज 3 or 4 आर कंसिडर्ड मॉडरेट रिपेयर्स, एंड रिपेयर्स विद एस्टिमेटेड कॉस्ट 5 or 6 crores आर कंसिडर्ड एक्सटेंसिव रिपेयर्स। सो लाइट रिपेयर में वी हैव 1 or 2, मॉडरेट में वी हैव 3 or 4, एंड एक्सटेंसिव रिपेयर इज ऑफ 5 or 6 crores, दैट इज गिवन टू अस, एंड देन वी हैव दिस बार ग्राफ। वाई एक्सिस पे है नंबर ऑफ डॉम्स, एक्स एक्सिस पे है एस्टिमेटेड रिपेयर कॉस्ट इन रुपीज करोड़। तो 1 करोड़ वाले 2 डॉम हैं, 2 करोड़ वाले हमारे पास 1 हैं, 3 करोड़ जिसकी कॉस्ट है वो हमारे पास नंबर ऑफ डॉम्स आर 3, 4 करोड़ वाले हमारे पास 1, 5 करोड़ वाला 1 और 6 करोड़ वाले 2, दैट इज टू बी इंटरप्रेटेड फ्रॉम दिस ग्राफ। नाउ फर्दर द फॉलोइंग आर नोन, पहला स्टेटमेंट, ऑड नंबर डॉम्स डू नॉट नीड लाइट रिपेयर, इवन नंबर डॉम्स डू नॉट नीड मॉडरेट रिपेयर, एंड डॉम्स हूज नंबर्स आर डिविजिबल बाई 3 डू नॉट नीड एक्सटेंसिव रिपेयर। सेकेंड स्टेटमेंट,
DOMs 4 to 9 all need different repair costs, with DOM 7 needing the maximum and DOM 8 needing the minimum. So that is the data. So we have a lot of information in this data. Let's have a quick look at the questions also. First question is saying which of the following not necessarily true. Second is asking what is the total cost of repairing odd number DOMs. Then we have some further information in the next two questions. So there are four questions. So let's go back to our data set and try to understand what is it saying. So total we have 10. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. These are the 10 DOMs that we have. Teen type ke repairs hai hamare paas, light, moderate and extensive. Abhi light mein 1 ya 2 crore aa sakta hai. Jisme 1 crore wale hamare paas 2 hain number of DOMs, aur 2 crore wale hamare paas 1 hai, yani total light repairs are 3. सिमिलरली नंबर ऑफ डॉम्स जिसके 3 करोड़ है वो हमारे पास 3 है, और जिनके 4 करोड़ कॉस्ट है वो हमारे पास 1 है. ये सब मुझे ग्राफ से पता लग रहा है. सो टोटल नंबर ऑफ मॉडरेट वाले हमारे पास हैं 4, लाइट वाले हैं 3. सिमिलरली एक्सटेंसिव में हमारे पास 5 करोड़ वाला 1 है, दिस इज 1, और 6 करोड़ वाले हमारे पास हैं 2, यानी एक्सटेंसिव रिपेयर्स वाले भी हमारे पास टोटल हो गए 3. सो 3 एक्सटेंसिव, 3 लाइट एंड 4 मॉडरेट, दैट इज व्हाट वी हैव. अब आगे उसने कहा ऑड नंबर वाले डू नॉट नीड लाइट रिपेयर. ऑड नंबर मतलब 1, 3, 5, 7, 9. तो 1 पे लाइट नहीं आ सकता. सिमिलरली थर्ड वाले पे लाइट रिपेयर नहीं आ सकता. सिमिलरली 5 पे लाइट नहीं आ सकता, एंड सो ऑन. सो 7 एंड 9, दिस कैन नॉट बी लाइट रिपेयर. इवन नंबर डॉम्स डू नॉट नीड मॉडरेट रिपेयर्स. इवन यानी सेकेंड, फोर्थ, सिक्स, एट्थ एंड टेंथ, इन पे हमारा मॉडरेट रिपेयर नहीं आएगा. एंड दोज वर डिविजिबल बाई 3, 3 से क्या डिवाइड होता है, 3, 6 एंड 9, उसमें एक्सटेंसिव रिपेयर नहीं आ सकता. तो थर्ड वाले पे एक्सटेंसिव रिपेयर नहीं आएगा, सिक्स वाले पे भी एक्सटेंसिव रिपेयर नहीं आएगा, एंड नाइन्थ वाले पे भी एक्सटेंसिव रिपेयर नहीं आएगा. सो दैट इज गिवन इन स्टेटमेंट नंबर 1. अगर यहाँ से देखें तो थर्ड वाले डॉम पे एल और ई तो नहीं आ सकता, तो दैट मीन्स इट इज अ मॉडरेट रिपेयर. सिमिलरली सिक्स वाले पे मॉडरेट और एक्सटेंसिव नहीं आ सकता, सो दैट मीन इट इज अ लाइट रिपेयर. एंड नाइन्थ वाले पे लाइट और एक्सटेंसिव नहीं आएगा, सो इट इज ऑल्सो अ मॉडरेट रिपेयर. आगे चलते हैं. डॉम्स 4 to 9 ऑल नीड डिफरेंट रिपेयर कॉस्ट. अब 4 से 9 तक सब में डिफरेंट रिपेयर कॉस्ट की जरूरत है. कॉस्ट हमारे पास 1, 2, 3, 4, 5, 6 हो सकती हैं, और 4 से लेकर 9 तक टोटल नंबर भी हमारे पास हैं 6, यानी हर एक पे अलग अलग अगर कॉस्ट आएगी तो हर एक पे 1, 2, 3, 4, 5, 6 में से कुछ आएगा, 4 to 9. तो इन 6 पे हमें ये 6 नंबर्स फिट करने हैं. एंड डॉम 7 नीडिंग द मैक्सिमम, 7 इज मैक्सिमम, दैट मीन 7 पे कॉस्ट जो होगी, तो एक और कॉलम बना लेते हैं कॉस्ट का. 7 पे उसने कहा है कि नीडिंग द मैक्सिमम, और मैक्सिमम हो सकती है 6. एंड डॉम 8 नीडिंग द मिनिमम, मिनिमम हो सकती है 1. 4 से 9 तक ये अलग सेट उसने कहा है. 6 है, दैट मीन्स इट इज एन एक्सटेंसिव रिपेयर. 1 है, दैट मीन्स इट इज ए लाइट रिपेयर. एक और लाइट रिपेयर है हमारे पास 6 वाला, तो एक लाइट रिपेयर 1 आ चुका है, दूसरा उससे डिफरेंट ही होगा, तो दिस विल बी 2. सो 2 लाइट रिपेयर्स हमारे हो गए यहाँ पे.
अब फोर से लेके नाइन तक हमें पता है कि दो लाइट रिपेयर्स आएंगे, दो मॉडरेट रिपेयर्स आएंगे, दो एक्सटेंसिव रिपेयर्स आएंगे, क्योंकि छह अलग अलग नंबर हमें रखने हैं। अब दो लाइट रिपेयर्स आर डन, यानी अब जो बचे उसमें मॉडरेट या एक्सटेंसिव ही आ सकता है, यानी फोर्थ में या तो मॉडरेट आएगा एक्सटेंसिव आएगा। मॉडरेट इसमें आ नहीं सकता, हमें पहले से पता है, दैट मीन्स दिस इज एक्सटेंसिव। सिमिलरली फिफ्थ में या तो मॉडरेट आएगा या एक्सटेंसिव आएगा, बट दोनों एक्सटेंसिव हमारे कवर हो चुके हैं फोर और सेवन में, दैट मीन्स फिफ्थ हैज टू बी मॉडरेट। अब एक्सटेंसिव में फाइव और सिक्स हो सकता है, फाइव सिक्स यहाँ पे आ चुका है सेवन्थ वाले में, तो इस वाले में सिर्फ फाइव ही बचेगा। अब यहाँ पे या तो थ्री होगा या फोर होगा। सिमिलरली अगर इधर थ्री है तो यहाँ फोर आ जाएगा, और अगर ऊपर वाले में फोर है तो नीचे थ्री आ जाएगा। दैट इज वॉट वी कैन इन्फर। अब थर्ड वाले डॉम में अगर हम देखें तो मॉडरेट रिपेयर आएगा। अब मॉडरेट हो सकता है थ्री और फोर। अब फोर वाला हमारे पास सिर्फ एक है और वो ऑलरेडी आ चुका है हमारे पास, या तो ये वाला हो सकता है या फिर नाइन्थ वाला हो सकता है। सो दैट मीन्स यहाँ पे एक ही ऑप्शन बचा है, दिस हैज टू बी 3 करोड़। नाउ लेट्स हैव ए लुक एट सम क्वेश्चंस, उसके बाद आते हैं वापस। पहला क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट नेसेसरीली ट्रू, यानी तीन ऑप्शन ट्रू होंगे, एक जरूरी नहीं है ट्रू हो या ना हो। ए कहता है डॉम वन नीड्स अ मॉडरेट रिपेयर। सो डॉम वन यहाँ पे लाइट तो नहीं आ सकता, इतना हमें पक्का पता है, आइदर इट इज मॉडरेट और इट इज एक्सटेंसिव। अब अगर हम देखें हमारे पास मॉडरेट वाले टोटल फोर थे, यहाँ पे अगर देखें टोटल काउंट फॉर मॉडरेट रिपेयर्स इज फोर, उसमें से वन टू एंड थ्री आर डन। सेकेंड वाले पे मॉडरेट आ नहीं सकता, टेंथ वाले पे मॉडरेट आ नहीं सकता, दैट मीन्स वन हैज़ टू बी अ मॉडरेट रिपेयर। और मॉडरेट रिपेयर में अगर यहाँ पे आ जाएगा, दैट मीन्स फर्स्ट स्टेटमेंट इज नेसेसरीली ट्रू। हमें बताना है नॉट नेसेसरीली ट्रू, तो फर्स्ट स्टेटमेंट फर्स्ट ऑप्शन तो आंसर नहीं हो सकता। सेकेंड ऑप्शन, डॉम फाइव रिपेयर कॉस्ट विल बी मोर देन 4 करोड़। डॉम फाइव की कॉस्ट कितनी है? दैट इज आइदर थ्री और फोर। सो ऑप्शन हमें कहता है डॉम फाइव विल नो मोर देन 4 करोड़, सो दैट इज ऑल्सो ट्रू, इट कैन नॉट बी मोर देन 4 करोड़। सी ऑप्शन कहता है डॉम सेवन नीड्स एन एक्सटेंसिव रिपेयर। डॉम सेवन दैट इज एक्सटेंसिव, ये भी हमें पता है, दैट इज ऑल्सो नेसेसरीली ट्रू। हमें बताना है नॉट नेसेसरीली ट्रू, सो बाई डिफॉल्ट डी शुड बी द राइट आंसर। देख लेते हैं डी क्या है। डॉम टेन रिपेयर कॉस्ट विल डॉम टेन रिपेयर विल कॉस्ट नो मोर देन 4 करोड़। तो डॉम टेन की कॉस्ट कितनी है यहाँ पे हमें नहीं पता, मॉडरेट नहीं आ सकता, एक्सटेंसिव आ सकता है, तो इट कैन बी मोर देन 4 करोड़, इट मे नॉट बी। सो दोनों चीज़ें पॉसिबल है, तो नॉट नेसेसरीली ट्रू, सो डी दैट्स वाई इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन से, व्हाट इज द टोटल कॉस्ट ऑफ रिपेयरिंग द ऑड नंबर डॉम्स। अब ऑड नंबर में वन थ्री फाइव सेवन और नाइन, सो वी हैव वन पे मॉडरेट है, मॉडरेट की कॉस्ट होगी थ्री, थ्री पे भी मॉडरेट है उसकी कॉस्ट है थ्री, फाइव पे थ्री या फोर में से एक होगा, अगर मैं इसको थ्री ले लूँ तो फिर सेवन पे हमारे पास सिक्स है ही, और नाइन पे हमारे पास फोर हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे हमने थ्री ले लिया था। अगर इसको फोर मान लेंगे तो अगला थ्री हो जाएगा, तो एडिशन सेम ही रहेगा। पहले वाला थ्री कैसा है वो भी देख लेते हैं, क्योंकि हमारे पास मॉडरेट में सिर्फ एक ही फोर है, बाकी सारे थ्री हैं, तो बाय डिफॉल्ट अगर एक फोर फिफ्थ या नाइन्थ पे कोई आ गया तो फर्स्ट पे थ्री बचेगा, सो सबको ऐड कर दो, सो दैट विल बी योर आंसर। 9 प्लस 6 15 प्लस 4 इज 19, सो द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन वुड बी 19। नेक्स्ट स्टेटमेंट सेज, सपोज फर्दर दैट फर्स्ट स्टेटमेंट, फोर ऑफ द 10 डॉम्स नीडिंग रिपेयर आर विमेन्स डॉम एंड नीड ए टोटल ऑफ 20 करोड़ टू रिपेयर। तो चार को मिला के 20 करोड़ का रिपेयर लगता है, दैट मीन्स कॉम्बिनेशन कुड बी सिक्स सिक्स फाइव एंड थ्री।
दैट इज अ पॉसिबल कॉम्बिनेशन. अब आप ये भी कह सकते हैं सर 6 6 6 2 भी तो हो सकता है, लेकिन हमें ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि हमारे पास 6 करोड़ के सिर्फ 2 ही डॉम्स हैं, 5 करोड़ का एक ही है, 4 करोड़ का एक ही है, तो ये भी हमें रिस्ट्रिक्शंस देखनी पड़ेगी. हेंस द पॉसिबल कॉम्बिनेशन दैट वी हैव इज 6 6 5 एंड 3, ये मिलके 4 20 करोड़ हो जाता है. सेकेंड स्टेटमेंट कहता है ओनली वन ऑफ द डॉम्स 1 to 5 इज अ वुमेन्स डॉम. पहले 5 में से एक वुमेन का है, टोटल 4 वुमेन के हैं, दैट मीन्स बाद के 5 में से 3 होंगे. पहले 5 में से एक, सो आउट ऑफ दीज 5 वी हैव 1 वुमेन्स डॉम एंड 6 to 10 में से वी हैव 3. सो 1 आउट ऑफ दीज एंड 3 आउट ऑफ दीज 5. हमारा कॉम्बिनेशन था 6 6 5 एंड 3. पहले 5 में कौन सा हो सकता है और बाद के 5 में कौन से 3 हो सकते हैं. क्वेश्चन देख लेते हैं पहले क्या है. क्वेश्चन है व्हाट इज द कॉस्ट फॉर रिपेयरिंग डॉम 9. सो 9th वाले की कॉस्ट हमें निकालनी है. तो दिस इज आइदर 3 और 4, ये तो हमें पता ही है. और अगर हमारा कॉम्बिनेशन देखें उसमें 4 कहीं आता ही नहीं है, सो दिस हैज टू बी 3. सो वी नीड नॉट टू कैलकुलेट एनीथिंग इन दिस. द आंसर इज 3 करोड़, क्योंकि 6 6 5 3 यही पॉसिबिलिटी हो सकती है, 4 की पॉसिबिलिटी नहीं है. नेक्स्ट क्वेश्चन, सपोज फर्दर दैट 4 आउट ऑफ 10 डॉम्स आर वुमेन्स डॉम, सेम एज द प्रीवियस क्वेश्चन, दोनों स्टेटमेंट वही हैं. अब क्वेश्चन अलग है, व्हाट इज द विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ वुमेन्स डॉम. अब वुमेन वाला कौन सा है, 2 5 8 और 10. 2 5 8 और 10 में से कौन सा वुमेन वाला है. 2 का हमें नहीं पता, 5 इज दिस, 8 एंड 10. 8 तो नहीं हो सकता बिकॉज 8 की कॉस्ट है 1, और हमारे पास ये 4 पॉसिबल कॉस्ट हैं, 6 6 5 और 3. सो 2 5 8 और 10 में से 8 कैन नॉट बी द आंसर. अब बचा 2 5 एंड 10. अब अगर ध्यान दें तो 5 करोड़ वाला हमारे पास एक ही डॉम है, और वो हमें पता है कि डॉम नंबर 4 है. दैट मीन्स दिस इज अ वुमेन्स डॉम. तो पहले 5 में से जो वुमेन वाला है दैट इज 4th वन हमारे पास, यानी सेकेंड वाला जो ऑप्शन था वो भी एलिमिनेट हो गया. ऑप्शन क्या क्या थे हमारे पास, 2 5 8 एंड 10. तो 8 हम एलिमिनेट कर चुके थे, सेकेंड और फिफ्थ भी एलिमिनेट हो जाता है क्योंकि पहले हाफ में सिर्फ 4th वाला वेमेन का हो सकता है. सो द करेक्ट आंसर हियर इज डॉम नंबर 10. सो दीज वर द 4 क्वेश्चंस ऑफ दिस पर्टिकुलर सेट. एक बार फिर से इसको सॉल्व करिएगा बिकॉज इट दिस वॉज नॉट एन ईजी सेट. कैट 2017 DI द एंटायर सेक्शन वॉज नॉट ईजी. सो ट्राई टू सॉल्व दिस क्वेश्चन अगेन विदाउट हेल्प, विदाउट एनी हेल्प. एंड लेट्स नाउ मूव ऑन टू द नेक्स्ट सेट ऑफ क्वेश्चन. सो अगेन टेक सम टाइम टू रीड दिस क्वेश्चन एंड फिगर आउट वॉट इज बींग गिवन इन द डेटा. द क्वेश्चन इज सेइंग दैट फंकी पिज़्ज़ेरिया वॉज रिक्वायर्ड टू सप्लाई पिज़्ज़ाज टू 3 डिफरेंट पार्टीज. द टोटल नंबर ऑफ पिज़्ज़ाज टू डिलीवर वट 800, 70% ऑफ विच वट टू बी डिलीवर टू पार्टी 3 एंड रेस्ट इक्वली डिवाइडेड टू पार्टी 1 एंड 2. तो 3 पार्टीज को 800 पिज़्ज़ाज डिवाइड करने हैं, 70% पार्टी 3 के पास गया, बाकी इक्वली डिवाइड हो गया, दैट इज इन द फर्स्ट 2 लाइन्स. आगे क्या कहा गया है, पिज़्ज़ाज कुड बी ऑफ थिन क्रस्ट दैट इज टी और डीप डिश दैट इज डी वेराइटी. तो 2 वेराइटी हैं टी एंड डी, उसमें भी आगे बाइफिकेशन है एंड कम इन आइदर नॉर्मल चीज दैट इज एन सी और एक्स्ट्रा चीज ई सी वर्जन्स. हैंस देर आर 4 टाइप्स ऑफ पिज़्ज़ाज, टी एन सी, टी ई सी, टी डी एन सी एंड डी ई सी. एंड देर इज सम पार्शियल इंफॉर्मेशन अबाउट टी एंड एन सी पिज़्ज़ाज. सो टोटल हमें पूरी इंफॉर्मेशन नहीं देंगे, थोड़ा बहुत हमें बताया गया है सिर्फ टी और एन सी पिज़्ज़ाज के बारे में. टोटल हमारे पास 4 वेराइटी हैं हमें, लेकिन ये कहा गया है कि
आउट ऑफ 800, तो 800 जो हमारे थे उसमें से 70% वॉज डिलीवर्ड टू पार्टी थ्री, तो पार्टी थ्री के पास कितने आ जाएंगे? 70% ऑफ 800, दैट इज 8 × 7 = 56, 560। और बाकी जो बचा, बाकी बचा कितना? 800 में से 560 चला गया, तो बाकी बचा 240। वो इक्वली डिवाइड हो गया पार्टी वन और टू में, दैट मीन्स 120 के पास आएंगे, 120 के पास आएंगे। सो दैट इज़ द टोटल नंबर ऑफ पिज्ज़ाज। अब कुछ इन्फॉर्मेशन हमारे पास है, पार्टी वन में थिन क्रस्ट इज 0.6, 0.6 मतलब 60%, क्योंकि वन होता है 100%, तो 0.5 विल बी 50% एंड सिमिलरली 0.6 विल बी 60%। तो परसेंटेज में हम इनको करेंगे तो ज़्यादा ईजिली समझ आएगा। तो पार्टी वन के पास थिन क्रस्ट के 60% थे, पार्टी टू में 55% थे, और टोटल थिन क्रस्ट वॉज 37.5% एंड सो ऑन। आगे जो इन्फॉर्मेशन है, नाउ लेट्स ट्राई टू फिगर इट आउट कि इसमें कहाँ क्या गया है। आपको एक टेबल बना लेते हैं एज पर द गिवन इन्फॉर्मेशन। हमें पता है कि हमारे पास टोटल 800 पिज्ज़ाज हैं, उसमें दो टाइप हैं हमारे पास, टी और डी। अब इसमें भी हमारे पास तीन पार्टीज हैं, पार्टी वन टू एंड थ्री। अभी यहाँ पे इसमें भी फर्दर बाइफर्केशन है, देर आर एन सी टाइप एंड देर इज अनदर टाइप विच इज ई सी टाइप, सो दैट इज टोटल टी टाइप। सिमिलरली इसमें भी वी हैव एन सी टाइप एंड वी हैव ई सी टाइप, सो दैट इज डी टाइप। सो ये टेबल हमें पूरा फिल करना है। हमें इतना एक और चीज़ पता है कि पार्टी वन में टोटल 120 है, इसमें भी टोटल 120 है, एंड हेयर टोटल आर 560। अब आगे देखते हैं कि क्वेश्चन में और क्या कहा गया है। पार्टी वन में 60% इज टी टाइप, पार्टी वन में टोटल थे 120, उसका 60% हो जाएगा 72, तो टी टाइप इज 72। टी टाइप मतलब एन सी एंड ई सी मिला के, तो यहाँ पे एक और कॉलम बना लेता हूँ मैं जिसमें टोटल हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे भी टोटल, टोटल किसका? एन सी प्लस ई सी का, सो दैट इज 72, 60% ऑफ 120। सिमिलरली पार्टी टू में टी टाइप इज 55% ऑफ 120 अगेन, तो 120 का 55% यानी हाफ होता है 60, और 5% होता है 6, यानी 66 हो जाएगा ये, सो दिस इज 66। अब आगे क्या कहा गया है, टोटल थिन क्रस्ट यानी टी टाइप इज 37.5%, 37.5% होता है 3/8, क्योंकि 1/8 होता है 12.5%। ये फ्रैक्शंस ध्यान रखिएगा, परसेंटेज में बहुत काम आते हैं। 1/8 इज 12.5%, सो 37.5% हो जाएगा 3/8। 3/8 ऑफ वॉट? टोटल वैल्यू का, यानी 800 का, सो यानी दैट इज 300। तो यानी टोटल टी टाइप इज 300, यानी इन तीनों को मिला के P1, P2 और P3 को आना चाहिए 300। तो यानी P3 में कितना बचेगा? 300 में से दोनों वैल्यूज घटा दो, सो दैट विल बी 162। तो ये हमारे पास आ गया कुछ डेटा कॉलम नंबर वन से। सिमिलरली कॉलम टू में नॉर्मल चीज का आपको डेटा दिया गया है। यहाँ पे कहा गया है कि पार्टी टू में 30% नॉर्मल चीज था, 30% ऑफ व्हाट? 30% ऑफ 120 यानी 36। तो पार्टी टू में नॉर्मल चीज इज 36। नॉर्मल चीज इन पार्टी टू मीन्स दिस वैल्यू प्लस दिस वैल्यू, क्योंकि
नॉर्मल चीज इधर भी है और इधर भी है, तो इन दोनों को मिला के आना चाहिए 36। एक चीज हम और देख सकते हैं कि अगर ये 72 है और यहाँ पे 120 था, तो टी टाइप अगर 72 है तो डी टाइप कितना बचेगा? 48, क्योंकि टोटल पार्टी वन में है 120। तो अगर टी टाइप 72 हो गया तो डी टाइप हो जाएगा 48। दिस इज 48। सिमिलरली यहाँ पे 66 है और टोटल 120 है, तो यहाँ पे बचेगा 54। और यहाँ पे 162 है, टोटल 560 था, तो इधर कितना बचेगा? 160 गया तो 400 बचेगा, दो और चला गया तो 398। तो ये इन्फॉर्मेशन भी हमें पता चल सकती है। अब वापस से जाते हैं नॉर्मल चीज़ वाले पे। उसने कहा कि पार्टी टू में नॉर्मल चीज़ इज 36। 36 मतलब दिस वैल्यू एंड दिस वैल्यू कंबाइंड इज 36। तो अगर ये वैल्यू एक्स है, सो दिस हैज़ टू बी 36 माइनस एक्स। और हमें ये भी पता है कि एक्स प्लस दिस वैल्यू इक्वल्स टू 66। तो यहाँ पे एक्स है तो ये वैल्यू हो जाएगी 66 माइनस एक्स। सिमिलरली हमें ये भी पता है कि नॉर्मल चीज इन डी टाइप एंड ई सी इन डी टाइप इज 54। यहाँ पे 36 माइनस एक्स है, इसमें क्या रखें डी ई सी में कि ये 54 हो जाए। तो 36 प्लस 18 इज 54, माइनस एक्स प्लस एक्स कैंसिल कर देंगे, दैट मीन्स दिस विल बी 18 प्लस एक्स। तो ये चीज़ एक बार ध्यान से समझिएगा, मैंने इसको एक्स लिया तो यहाँ पे 36 माइनस एक्स था। मुझे पता है कि इन दोनों को मिला के एन टी एन सी और टी ई सी मिला के होना चाहिए 66। एक है एक्स तो दूसरा हो जाएगा 66 माइनस एक्स। सिमिलरली डी एन सी और डी ई सी मिला के है 54। एक था 36 माइनस एक्स तो दूसरा हो जाएगा 18 प्लस एक्स। आगे चलते हैं, पार्टी थ्री में हमें कहा गया कि 65% इज नॉर्मल चीज। 65% ऑफ व्हाट? ऑफ 560, क्योंकि पार्टी थ्री में टोटल इज 560। 560 का 50% होता है 280, 10% होता है 56, 5% होता है 28। इन तीनों को ऐड कर दो तो 65% निकल जाएगा, दैट विल बी 364। 364 इज नॉर्मल चीज, दैट मीन्स दिस वैल्यू प्लस दिस वैल्यू दोनों मिला के हैं 364। तो अगर यहाँ पे y होगा तो दिस विल बी 364 माइनस y। अब इन अगेन पिछले वाला फंडा लगाएंगे जो यहाँ पे पार्टी टू में किया था, ये 162 है, यहाँ पे y है, सो दिस विल बी 162 माइनस y। सिमिलरली दिस इज 398, इधर है 364 माइनस y, तो यहाँ पे क्या लिखे कि 398 दोनों का सम बन जाए। तो 364 में अगर मैं 34 ऐड कर दूँ तो 398 बन जाएगा, माइनस वाई है तो इधर प्लस वाई कर दो, तो दोनों को जब ऐड करोगे तो 398 आएगा। सो दैट इज़ व्हाट वी कैन कैलकुलेट फ्रॉम दिस इंफॉर्मेशन। और लास्ट चीज़ जो बची, टोटल नॉर्मल चीज़ इज़ 52%। 52% ऑफ टोटल वैल्यू, टोटल वैल्यू थी 800, 800 का 52%, यानी 800 का 50% वुड बी 400, 2% बचा 16, यानी 416। दैट इज टोटल नॉर्मल चीज। तो टोटल नॉर्मल चीज इज 416। अभी हमने देखा था कि पार्टी टू में नॉर्मल चीज है 16, दिस प्लस दिस, सॉरी 36, एक्स प्लस 36 माइनस एक्स। पार्टी थ्री में था 364 और तीनों को मिला के 416, तो 400 तो यही हो गया, तीनों का टोटल है 416, यानी पार्टी वन का नॉर्मल चीज होगा 16। तो अगर ये होगा जेड तो यहाँ पे बचेगा 16 माइनस जेड। अब सिमिलर वही फंडा लगाते हैं, ये 72 है तो दिस विल बी 72 माइनस जेड, और यहाँ पे 48 है, ये 16 है, तो दिस विल बी 32 माइनस की जगह लिख देंगे प्लस जेड, सो दैट विल बी 32 प्लस जेड। सो ये हमारा टेबल कंप्लीट हो गया, इसमें एक्स वाई जेड की वैल्यू हमें नहीं पता अभी। नाउ लेट्स लुक एट द क्वेश्चंस।
पहला क्वेश्चन है, हाउ मेनी टीसी पिज्जाज, सॉरी टी टाइप पिज्जाज वर टू बी डिलीवर्ड बाय पार्टी थ्री. पार्टी थ्री में टी टाइप कितना है, दैट इज टी टाइप पार्टी थ्री इट इज 162. सो द आंसर हेयर इज बी ऑप्शन. उसके बाद कहता है हाउ मेनी नॉर्मल चीज पिज्जाज वर रिक्वायर्ड टू बी डिलीवर्ड टू पार्टी वन. पार्टी वन में नॉर्मल चीज अभी हमने निकाले थे 16 है. सो दैट इज सी ऑप्शन. अब अगला क्वेश्चन कहता है कि फॉर पार्टी टू इफ 50% ऑफ नॉर्मल चीज पिज्जाज वर टी टाइप. अब पार्टी टू में नॉर्मल चीज कितने थे, हमने यहाँ देखा था 36 थे, उसमें से वो कहता है 50% यानी आधे यानी 18 वर टी टाइप पार्टी टू में. तो टी टाइप वाले 18 थे, तो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन टीईसी एंड डीईसी फॉर पार्टी टू. पार्टी टू में टीईसी दैट इज 66 माइनस एक्स और डीईसी दैट इज 18 प्लस एक्स, तो इनका डिफरेंस क्या है, तो माइनस 18 माइनस एक्स, सो दैट विल बी 48 माइनस 2x. ये हमें निकालना है. तो अगर हमें x की वैल्यू पता लग जाए तो ये पता लग जाएगा. और हमें कहा गया है कि 18 था ये 50% ऑफ नॉर्मल चीज वर आउट ऑफ t, तो t n c वॉज 18, दैट मीन्स x की वैल्यू है 18. सो यहाँ पे x को 18 रख दो तो 48 माइनस 36 दैट विल बी योर आंसर दैट इज 12. नेक्स्ट क्वेश्चन, सपोज दैट अ टी एन सी पिज्जा कॉस्ट एज मच एज अ डी एन सी पिज्जा. सो टी एन सी इज इक्वल टू डी एन सी, ये हमें कहा गया. बट 3/5 ऑफ द प्राइस ऑफ अ डी ई सी पिज्जा, डी ई सी पिज्जा कॉस्ट 50 rupees मोर देन अ टी ई सी एंड द लेटर, लेटर मतलब टी ई सी. तो टी ई सी की कॉस्ट है 500, डी ई सी उससे 50 rupees ज़्यादा है यानी 550, एंड टी एन सी और डी एन सी इक्वल हैं. टी एन सी इक्वल टू डी एन सी, दीज टू आर इक्वल, बट 3/5 ऑफ डी ई सी पिज्ज़ा. डी ई सी अभी पता था कि 550 है, इसका 3/5 कितना होगा, 550 का दैट इज 330. सो दैट मीन्स दीज टू आर इक्वल टू 330. If 25% of the normal cheese pizzas delivered to party 1 were of D type, तो normal cheese party 1 में कितने थे, normal cheese in party 1 ये हमने निकाला था 16 थे, ये रहा. उसका कह रहा है वो 25% D type था, that means DNC is 4, 25% यानी 1/4 of 16. तो ये बचेगा 12 क्योंकि दोनों मिला के 16 है. तो वो पूछ रहा है व्हाट वाज द टोटल बिल फॉर पार्टी वन. अब उसने कहा है कि डी एन सी वॉज 4, टी एन सी वॉज 12, तो टी ई सी और डी ई सी देख लेते हैं इनका कितना है. टी एन सी वॉज 12, जेड की वैल्यू थी 12. अब ये है 16 माइनस जेड डी एन सी और यहां पे 32 प्लस जेड और इधर है 72 माइनस जेड. तो टी ई सी विल बी 72 माइनस जेड दैट इज 60 एंड डी ई सी विल बी 32 प्लस जेड, 32 प्लस 12 दैट इज 44. तो टी ई सी इज 60, डी ई सी इज 44. टी ई सी इज 60, डी ई सी इज 44. अब सबके नंबर भी पता लग गए, कॉस्ट भी पता लग गई, तो हम टोटल प्राइस निकाल सकते हैं पार्टी वन का. 60 पिज्जा है 500 के रेट पे, तो 60 × 500. 44 पिज्जाज एट द रेट ऑफ 550, तो 44 × 550. बचे जो 16 पिज्जा थे, 12 इधर 4 इधर 16, इनका प्राइस था 330 ईच.
तो ये कैलकुलेशन आप इजीली कर ही सकते हैं, 30,000 तो यही आ जाएगा, प्लस इसको सबको आप ऐड करेंगे, सो यू विल गेट द राइट आंसर. कमेंट बॉक्स में बताइएगा राइट आंसर क्या है. सो दैट ब्रिंग्स अस टू द एंड ऑफ दिस रिविजन सेशन. आई होप यू एन्जॉयड द क्वेश्चन दैट वी हैव डिस्कस्ड. एक दो टॉपिक हमारे रह गए हैं जो कि इतना ज़्यादा फ्रीक्वेंटली नहीं पूछे जाते हैं, बट ओवरऑल वी ट्राइड टू ग्रैस्प कि क्या क्या क्वेश्चंस आपसे, क्या क्या टॉपिक्स यूजुअली एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, हाउ टू टैकल दीज. तो आई विश यू ऑल द बेस्ट फॉर योर एग्जाम, एंड इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन डायरेक्टली राइट टू मी ऑन द फॉलोइंग ईमेल आईडी. टिल देन हैव अ नाइस टाइम.